Tell you, my brother and sister, what's it the sign of? It's the sign we're at the end time. What did Jesus say about the sleeping virgin? Oh, you call them churches virgin? It's like Cain was, exactly the same thing. They worship. But the sleeping virgin had no oil in her lamp. Is that right? So when she found out, she's later in what she thought, communism slipping up on her, she said, give us some of your oil. How do you get this Holy Ghost? You go buy it from one that sells it. And remember, the very time that the sleeping virgin went to buy the oil, that's when the bridegroom came. Amen. Don't you see it? If the Presbyterians and the Episcopalians and those others are come seeking for the Holy Ghost, you better get your lamp trimmed. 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 Yes, it needs trimming. Pentecost better be trimming some lights. Amen. Get a lot of this world cut away from you. Done got corroded over. The wick's got in bad shape. You know, that wick is a great thing. I used to watch what a real wick of God is, a believer, is a wick. Look, he's got fire on one end up here, and the other end's dipped into oil, drawing oil and making fire. What a church! What a power! What a place to be! Hallelujah! Shining that same gospel light that's shining in the east is shining in the west. It shall be light in the evening time. Rise, trim your light, Pentecost. Trim off the world. Trim off the fashions of the world. Trim off the things of the world. Get ready. The hour is at hand. Find that we should go to trimming our lamps. God raised up some preachers that will go to trimming lamps. I'm telling you, what we need today is something that will trim a lamp. So the true Pentecostal fire. You get an old lamp off where the carbon gets on the lamp wick. It'll smoke your lamp all up. That's what's the matter with us. We got too much carbon on the lamp. Too much carbon. The fire can't draw right. That can't get enough air from the bottom. What we need is a good breathing spell. A good breath, fresh breath from heaven of the baptism of the Holy Ghost over again, and the Holy Spirit working in the church with signs and wonders following. The true seal of God. God say, well, I'll go up to sin. If they don't treat you right, I'll go up to four square. Oh, you carboned up. You're smoking your light. Trim your light! Amen. Ready. We're at the end time. But they will. Somebody will preach it. Somebody will tell it. Somewhere there'll be some of them that'll get it. Amen. That's right. I don't know how many, because he said, as it was in the days of Noah, so will it be in the coming of the Son of Man, where eight souls are saved. But I don't know how many will get it, but there'll be some of them will trim their lamp. That's all there is to it.
Thank you.
ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋ। ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਕੇ ਨਾਮ ਮੇ ਆਪ ਸਭ ਕੁਛ ਸਾਲੋ। ਗਾਡ ਬਲੇਸ ਯੂ ਆਲ। ਮੈਂ ਆਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੋਂ ਮੇ ਪਿਛਲੇ ਰਾਤ ਮੇ ਆਪ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਭਲਾ ਚੰਗਾ ਔਰ ਉੱਤਮ ਅਵਸਥਾ ਮੇ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਯੇ ਪ੍ਰਭੂ ਸੇ ਹਮਾਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਸ਼ੀਤਕਾਲੀਨ ਤਿਉਹਾਰ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਜੋ ਹਮ ਲੋਕ ਪਾਂਚ ਦਿਨ ਕੇ ਪਾਂਚ ਛੇ ਠੋ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੇ ਹੈ, ਇਸਮੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹਮਾਰਾ ਸਾਥ ਸਾਥ ਰਹੇ ਔਰ ਹਮਾਰੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰੇ। ਫਿਰ ਸੇ ਕਹੂੰਗਾ, ਗਾਡ ਬਲੇਸ ਯੂ। ਹਮ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਮੇਂ ਪਰ ਆਏ ਹੈ, ਸਾਲ ਕਾ ਅੰਤਿਮ ਛੋਰ, ਅੰਤਿਮ ਦੌਰਾ, ਅਰਥਾਤ ਯੇ ਦਿਸੰਬਰ ਕੇ ਮਹੀਨਾ 30 ਤਾਰੀਖ ਹੋ ਗਏ। ਆਜ ਸੇ ਹਮਾਰੀ ਦੂਸਰੀ ਸੇਵਾ, ਆਜ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਕੇ ਚਰਨੋਂ ਮੇ ਹਮ ਆਪਣੀ ਸੰਗਤੀ ਦੇਣੇ ਆਏ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਮਾਰੇ ਸਮੇਂ ਕੇ ਨਬੀ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਸੰਗਤੀ ਮਨੁਸ਼ਯੋ ਕੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਪਰੰਤੂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਔਰ ਉਸਕੇ ਵਚਨ ਕੇ ਸਾਥ। ਮੇਰੇ ਉੱਤਮ ਭਾਈ ਬਹਿਨੋ, ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਆਪ ਸਭੋਂ ਕੋ ਔਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਯਹਾਂ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਆਦਰਣੀਏ ਪਾਸਟਰ ਆਪਣੇ ਕਲੀਸ਼ੀਆ ਕੇ ਸਾਥ, ਯਦਿ ਵੀ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਭ ਕੋ ਖੋਜ ਕਰ ਢੂੰਢ ਨਿਕਾਲੂ, ਪਰੰਤੂ ਮੈਂ ਹਾਰਦਿਕ ਰੀਸਤੀ ਤੇ ਨਿਸ਼ਚੈ ਧੰਨਵਾਦ ਦੂੰਗਾ ਕਿ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਜੁੜ ਕਰ ਏਕ ਸਾਥ ਮਿਲ ਕਰ ਏਕ ਪ੍ਰਾਣ ਏਕ ਮਨ ਔਰ ਏਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਨੇ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਕੋ ਦੀਆ ਹੈ। ਯਾ ਮੈਂ ਦੇਖ ਪਾਤਾ ਹੂੰ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਗਾਂਵ ਸੇ ਝੁੰਡ ਕੇ ਝੁੰਡ ਲੋਕ ਪੂਰੇ ਕਿਸੀ ਜੰਗਲ ਇਲਾਕਾ ਮੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜੈਸੇ ਸਮਝ ਰਹਾ ਹੂੰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈ ਤੰਬੂ ਲਗਾ ਕੇ ਇਤਨੀ ਠੰਡ ਮੇ। ਹਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੋ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਬੈਠਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਛੱਤ ਦੀਆ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਹਮਾਰੇ ਐਸੇ ਵੀ ਭਾਈ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਬਹਿਨ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਮੇ, ਜਿਨ ਕੇ ਸਹੀ ਢੰਗ ਸੇ ਉਨਕਾ ਛੱਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੰਬੂ ਲਗਾ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਪ੍ਰਭੂ ਕੋ ਭਾਤਾ ਹੈ, ਬਚਨ ਮੇ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਦਾਊਦ ਨੇ ਕਹਾ, ਯਦਿ ਕੋਈ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਓ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੇ ਭਵਨ ਮੇ ਜਾਊਂ, ਤੋ ਮੈਂ ਸੋਚਤਾ ਹੂੰ ਆਪ ਲੋਗ ਵਹੀ ਲੋਗ। ਆਪ ਦਾਊਦ ਕੇ ਦਲ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੀ ਉਪਸਥਿਤੀ ਔਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਮੇ ਆਨੇ ਕੇ ਲਈ ਆਪਨੇ ਆਪਣੇ ਠੰਡ ਕੋ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋ ਆਪਣੀ ਸੁਵਿਧਾਓਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ। ਅੱਜ ਅਨੇਕੋ ਅਨੇਕੋ ਕੇ ਪਾਸ ਸੁਵਿਧਾਏ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਉਹ ਇਨਕੇ ਅਸੁਵਿਧਾਓਂ ਕੋ ਉਨਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਉਨ ਲੋਗੋ ਕੇ ਲਈ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਕੋ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਜਿਨਕੀ ਬਹੁਤ ਅਸੁਵਿਧਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਇਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਜੈ ਪਾਏ ਹੋਏ ਲੋਗੋ ਕੇ ਬੀਚ ਮੇ ਹੈ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਸੰਗ ਆਨੇ ਮੇ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਪੀਛਾ ਨਹੀਂ ਛੋੜਾ। ਪ੍ਰਭੂ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਆਸ਼ੀਸ ਕਰੇ,
आज की इस उत्तम शाम को प्रभु हमारी हमारे साथ रहे और मैं इस सेवा को प्रभु यीशु मसीह के नाम में शुरू करता हूं और छोटा सा अंश को मैं पढ़ूंगा जो हम पाएंगे यशाया नबी और उसके 43 यशायो 43 पर्व उड़िया वालों के लिए आइजाया 43 पहला वचन से 3 वचन तक व 3 वचन तक मैं पढ़ रहा हूं और यशाया 43 अध्याय मैं पहला वचन से पढ़ता हूं। प्रभु आप लोगों को आशीष करे और वचन के सम्मान के लिए यदि आपसे बन पाता है सुविधाएं हैं तो आदर के साथ खड़े होकर पढ़ें। हे इसराइल तेरा रचने वाला और हे याकूब तेरा सृजनहार यहोवा अब यों कहता है, मत डर क्योंकि मैंने तुझे छुड़ा लिया है, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है, तू मेरा ही है। जब तू जल में होकर जाए मैं तेरे संग संग रहूंगा और जब तू नदियों में होकर चले तब वे तुझे न डुबा सकेंगी, जब तू आग में चले तब तुझे आंच न लगेगी और उसकी लौ तुझे न जला सकेगी। 3 पद अंतिम पद, क्योंकि मैं यहोवा तेरा परमेश्वर हूं, इसराइल का पवित्र, मैं तेरा उद्धार करता हूं। आमीन और आमीन। प्रभु को भाए इस सेवा को हम क्षमा करेंगे प्रभु के चरणों में देते हुए आइए हम लोग धन्यवाद और प्रार्थना एक साथ मिलाते हुए इस सेवा को हम शुरू करते हैं और इस प्रार्थना की अगुवाई के लिए मैं निवेदन करूंगा सुदूर कोरापुट उड़ीसा के पास्टर लिविंग टैबरनकल के पास्टर भाई एच मिश्रा इस आरंभ की प्रार्थना में हमारे अगुवाई करते हुए परमेश्वर के चरणों में विनती रखेंगे कि आज का उपस्थिति जो प्रभु का होता है हमें मिल पाए, प्रभु हमें उनकी उपस्थिति से कायम बनाकर रखे और अपने दास जो वचन बोलने के लिए हमने उन्हें चुना है पास्टर रोशन मसीह को प्रभु बहुत अपने अनुग्रह से बहुतायत से और साथ साथ गीतों के द्वारा सहायता करने वाले भाई और बहनों को भी प्रभु बहुत मदद करें। हम आशा रखते हैं पास्टर भाई मिश्रा से कि वो प्रार्थना में अगुवाई रखेंगे। गॉड ब्लेस यू। प्रेज लॉर्ड। संगति में आए हुए हम सभी भाई बहनों को, परमेश्वर के संतों को यीशु मसीह में नमस्कार करते हैं। प्रभु आप सबों को आशीष करें। आइए हम
अपने सरों को झुकाते हुए प्रार्थना करेंगे। हे हमारे परमेश्वर जो करूबों के ऊपर विराजमान, अत्यंत अनुग्रहकारी, दया और क्षमा से परिपूर्ण हमारा परमेश्वर, वो इसराइल का परमेश्वर, वो हमारा परमेश्वर है, वो हमारा छुड़ाने वाला है। हम हृदय के गहराई से प्रभु हम तुझे धन्यवाद देते हैं। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं, तू धर्मी परमेश्वर है, yes, और हम पापी मनुष्य हैं प्रभु, पाप में हमारी सिरजी गए हैं प्रभु। प्रार्थना करते हैं, हमारी प्रार्थना, हमारी निवेदन, हमारी विनतियां, हमारी उपासना तुझे भा जाए, इसीलिए प्रभु तू अपनी लहू छिड़क कर हमें शुद्ध पाक पवित्र करते हुए तेरे समीप में प्रार्थना उपासना करने के लिए हमें योग्य कर, और हमारी प्रार्थना को प्रभु तू बड़ी अनुग्रह से प्रभु तू सुनकर हमारी भलाई कर। प्रभु हम धन्यवाद देते हैं, तू हमारी भलाई के लिए तू ये बोझ दिया प्रभु, इस मीटिंग को आयोजन करने के लिए पास्टर बीपी मिश्रा और इग्लेट फेलोशिप के जो भाई बहन हैं प्रभु, उन्होंने कदम उठाया, और भी पास्टरगण अपने अपने कलीसिया के साथ मिलकर प्रभु इस सेवकाई को करने के लिए इच्छा रखी, और तेरे अनुग्रह से प्रभु पहला दिन की सेवकाई हो पाया है, इसके लिए प्रभु हम धन्यवाद देते हैं। प्रभु आज दूसरे दिन की सेवकाई के शाम में प्रभु हम जब तेरे निकट में आते हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं हमारे हृदय मनों को प्रभु तू अपनी ओर आकर्षण कर। विनती करते हैं हमारा परमेश्वर स्वर्ग से, तू हमारी अवस्था के प्रति प्रभु तू दृष्टि डाल, ताकि प्रभु तेरी अनुग्रह पाकर हम अपने दिए को तैयार कर सके प्रभु। परमेश्वर हमारे दिया बुझ ना जाए, हम आखिरी घड़ी के आखिरी मुहूर्त में हम पाए जाते हैं प्रभु। परमेश्वर समय बहुत ही नजदीक है, हमारी वैसी तैयारियां नहीं है हमारा परमेश्वर, हम देख रहे हैं। हमारा परमेश्वर हमारी तैयारी के लिए तू ये सारे बंदोबस्त किया, इसके लिए हम धन्यवाद देते हैं। हम प्रार्थना करते हैं हमारा परमेश्वर हमारी तैयारी पूरी हो प्रभु, इसलिए विनती करते हैं प्रभु परमेश्वर हमें योग बना। हम धन्यवाद देते हैं प्रभु, तू अपने को अपनी दास भविष्यवक्ता भाई ब्रानम को भेजकर तू अपने को प्रकट कर चुका है प्रभु, अपने को बेपर्दा कर चुका है तेरे दुल्हन के लिए। हमारा परमेश्वर तेरे दास भाई ब्रानम ने इन सारी बातों को खुलासा करके, तेरी सारी प्रकाशन को देखकर उन्होंने प्रभु उनको तू अपने पास बुला लिया। बुलाने के बाद भी प्रभु करीब 56 साल गुजर गए हैं, कलीसिया धरती में प्रभु वैसी तैयारी नहीं पाया जाता प्रभु। परमेश्वर
उस प्रकाशन को पाने के लिए हमें योग बना प्रभु, हम विनती करते हैं हमारा परमेश्वर हमारी कमी घटियों को तू उजागर कर, अपनी वचन भेजकर सिंहासन से प्रभु हम अपनी कमी घटियों को हम समझ सके और प्रभु सरगर्व होकर हम अपनी मन को प्रभु तेरी ओर फिरा ले, क्योंकि ये अंतिम आवाज है प्रभु। हम विनती करते हैं प्रभु उस अंतिम आवाज को सुनने के लिए हमारे कानों को खतना कर, मनों को खतना किया जाए प्रभु। हम विनती करते हैं हमें योग बना ताकि तेरे दास नबी के जरिए जो तू अपने को संपूर्ण प्रकट किया है उस संपूर्ण प्रकाशन को हम अपने जीवन में प्राप्त करें और उस प्रकाशन को हम ग्रहण कर पाए। प्रभु तेरे दास भाई बहुमूल्य भाई रोशन के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, तू अपने बहुमूल्य दास की संगति हमें जब आज दिया है प्रभु इस शाम के लिए, यहाँ पर और भी तेरे बहुमूल्य और भी दासगण है प्रभु, हम इसके लिए बहुत आभारी हैं। हम आभारी हैं प्रभु तेरे दास भाई रोशन के लिए भी, जिनके आज के लिए तू ठहराया और उनको मौका भी दिया हम लोग के लिए प्रभु। हम चाहते तो हैं परमेश्वर, हम विनती करते हैं प्रभु तू आज हमारे लिए प्रभु तू अपनी अभिषिक्त वचन को उनके मुंह के जरिए प्रभु तू भेज कर हमारे दिलों को तू तैयार कर, उस वचन को हम अपने दिलों पर ले सके, हम अपने दियो को प्रभु बुझने नहीं दे, उस वचन को भेज कर प्रभु तू हमारी दिए को जलने के लिए सहायता कर परमेश्वर। हम विनती करते हैं यहां जितने भी भाई बहन लोग उपस्थित हो रहे हैं होंगे, सभी को उस वचन का अभिषेक मिले जो वचन आज तू बोलने वाला है प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं जिन भाइयों बहनों लोग प्रभु भजन के जरिए तेरी उपासना करने के लिए तैयार हैं, भजन के जरिए भी प्रभु तेरी महिमा करने के लिए हम सबों को प्रभु तू योग कर। Yes. प्रभु हम प्रार्थना करते हैं जैसे हम सुन रहे थे कि प्रभु ऐसे ऐसे हमारे भाई बहन लोग हैं जिनके लिए बैठने का अच्छा ठिकाना नहीं है प्रभु, जंगल के बीच में रहते हैं झोपड़ियों में प्रभु, और उन लोग उन झोपड़ियों से बाहर आकर जहां पर डाटा नेटवर्क मिलता है प्रभु, ऐसे जगह में किलोमीटर चल के आते हैं प्रभु, और तंबू लगा के जब आके बैठते हैं प्रभु अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर प्रभु, हम विनती करते हैं प्रभु वो खाली हाथ ना जाए। हम जानते हैं प्रभु को हिंदी समझने के लिए लायक नहीं है, फिर भी वो आते हैं प्रभु परमेश्वर। हम विनती करते हैं प्रभु वे खाली हाथ नहीं लौटे प्रभु, वो भी आशीषित हो, हर एक को आशीषित कर प्रभु, जो कोई भी यहाँ उपस्थित हुए हैं प्रभु सबको दया कर अनुग्रह कर, मुझ गरीब पर भी तू दया कर प्रभु परमेश्वर, हमारी आवश्यकता को तू प्रदान कर। विशेष करके प्रभु ऐसे ऐसे जगहों से हमारे भाई बहन लोग आए हैं जहां पर नेटवर्क की अच्छी सुविधाएं नहीं है, ऐसी अच्छी सिस्टम भी नहीं है प्रभु
वचन को सुनने के लिए बहुत पुरानी मोबाइल लोग हैं, जो ठीक रीति से चलता भी नहीं, इतनी भीड़ के बीच में उस मोबाइल को रखकर उन लोग ठीक सही रीति से देख भी नहीं सकते हैं, सुन भी नहीं सकते हैं प्रभु। तो सुविधा कर, बिजली की सुविधा नहीं है कहीं कहीं प्रभु, वो भी उपाय कर प्रभु, ताकि आरंभ से लेकर अंत तक हम स्थिर मन से प्रभु इस सेवा को करते हुए हम अपनी आत्मिक जीवन को प्रभु तुझ में बढ़ते हुए देख सके, तेरे दृष्टि में प्रिय बन सके प्रभु। अनुग्रह कर, हम अपने दृष्टि में प्रिय होने से नहीं होगा प्रभु, तेरे दृष्टि में हम प्रिय हो सके, अनुग्रह कर। और जो बातें आवश्यकता है प्रभु, परमेश्वर तू जानता है, आगे की दिनों में प्रभु और भी 3 मीटिंग्स है, तेरे दास लोग आएंगे, उनके लिए भी प्रभु उन समय को अभिषेक किया जाए, ताकि प्रभु उस अभिषेक वचन तेरे सिंहासन से प्रभु तेरे लोगों के दिल तक आ सके प्रभु, तेरे दासों के फोटो के जरिए प्रभु तो इस्तेमाल करना, सारी बातों को संभालना मीटिंग के आरंभ से लेकर अंत तक। और प्रभु हम विनती करते हैं भाई बहन के लिए, जब वो एकलाई होस्टिंग का काम करता है प्रभु, तू इसको अपनी पराक्रमी हाथ के जरिए प्रभु तू गाइड करना, स्मूथली हम सब जहां कहीं भी हैं इस सेवकाई के जरिए लाभ उठा सके, प्रार्थना सुन लेना प्रभु, हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। शायद कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हुआ होगा, मैं क्षमा चाहूंगा, नेटवर्क की प्रॉब्लम से हमारे कनेक्शन कट गए थे। प्रभु यीशु के नाम से मैं निश्चित कहूंगा पास्टर जी भाई को प्रभु बहुत आशीष करे। अब आगे सेवा को ले जाने के समय आप जरूर प्रार्थना में रहेंगे, यहाँ नेटवर्क की प्रॉब्लम कल से भी चल रही है, क्योंकि ये पीक आवर्स है, साल का अंत है, साल का शुरुआत है, और ज्यादातर टाउन इलाका में ये प्रॉब्लम हमें देखने मिलती है। मैं चाहूंगा कि आगे की सेवा को प्रभु संभाले, और इससे पहले कि मैं गीत में अपने प्रियों को बुलाऊं, एक छोटा सा अनुरोध है, आप सब बैठ जाएंगे अपनी जगह पर। साथ साथ मैं उन भाई बहनों को भी अनुरोध करूंगा जो अपने मोबाइल में अपने नाम को न लिख पाए हैं, कृपया अपने नाम का कलीसिया का शॉर्ट नाम कुछ भी लिख देंगे, और विशेष करके पास्टरगण आपसे मेरा निवेदन है, आप अपने नाम के पहले
PAS पास बोल के लिख देंगे ताकि जरूरत हो तो हम आपको स्पॉटलाइट में ला सकते हैं। प्रभु आप लोगों को आशीष करे और यदि संभव बनता है तो वीडियो ऑन करके भी प्रभु की सेवा करेंगे मिलकर, अच्छा होता है। जिसका सुविधाएं हैं प्रभु आप लोगों को आशीष करे। अब मैं पहले गीत के लिए मैं निवेदन करूंगा पंजाब से हमारे अति प्रिय पास्टर भाई रोशन मसीह, उनके कलीसिया से वरंग उनके परिवार से जो राइजिंग ऑफ द सन नाम से हैं। मैं आशा रखता हूं वे हमारे प्रभु की सेवा में पहला गीत, ये क्षमा कीजिएगा दूसरा गीत वे गाएंगी, और इससे पहले कि दूसरा गीत वे गाएं हम पास्टर दीपक अब्राहम जो सेमरा छत्तीसगढ़ से हैं, हम देख पा रहे हैं हमारे अति आदरणीय भाइयों को जो हमारे साथ हैं, वे पहला गीत के द्वारा आइए हम लोग सब उनकी अगुवाई में प्रभु की आराधना को आगे बढ़ाएं। गॉड ब्लेस यू कैपस्टोन चर्च, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। सभी को सालों एवरीवन शालोम। आइए हम लोग प्रभु की महिमा करेंगे और किताब ऐसी ठीक है, तेरे बिन मैं कुछ भी नहीं गीत हम लगा रहे हैं। उठा कर तुझे
कुछ भी नहीं, एक खुदावंद
बिन तेरे बिन मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं। अरे खुदावन यीशु तेरे बिन मैं कुछ भी नहीं। प्रभु बहुत आशीष करे। अति उत्तम गीतों के द्वारा प्रभु के लिए उन्होंने गीत को गाया है, बहुत अच्छा लगा। प्रभु आप लोग को आशीष करे कलीसिया के साथ। अब हम समय को ना विलंब करते हुए दूसरे गीत में जाएंगे, और दूसरा गीत पंजाब से पास्टर रोशन मसीह के कलीसिया से निवेदन किए हैं। प्रभु के अनुग्रह उनके साथ बनी रहे, आमीन। बहन प्रोमिला रोशन, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। सभी भाई बहनों को प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू ऑल। प्रभु की महिमा के लिए एक हिंदी सॉन्ग गाएंगे। ना डर क्योंकि मैंने तुझे छुड़ा लिया है, मैंने तेरा नाम लेके तुझे पुकारा है। Never
Thanks, brother. God bless you. बहुत सुंदर बहन प्रोमिला, गॉड ब्लेस यू. गॉड ब्लेस यू ब्रदर. मेरे प्रिय भाई और बहनों, बहुत सुंदर गीत के द्वारा प्रभु ने बहन को उभारा. ये बहन पास्टर रोशन की पत्नी है, बहन प्रोमिला रोशन. वचन में लिखा है, यशा कहते हैं कि देख, मैंने तेरा चित्र अपनी हथेलियों पर खोद कर बनाया है और तेरी सहरपना सदैव मेरी दृष्टि के सामने बनी रहती है. ये गीतों का पद थे. वाकई में मेरे भाई और बहनों, हम ऐसे जनों में आज हैं जिसके बारे में बाइबल बताती है कि परमेश्वर अपने हथेली में अपने दुल्हन के नाम को खोद कर रख दिया है. जिस तरह हाथ में अपने हथेलियों में देखे होंगे रेखांकित कुछ लकीरें हमारी पाई जाती हैं, उसी तरह परमेश्वर अपने बंदों का, प्रभु बहन को बहुत आशीष करें. हम आशा करेंगे आगे के दिनों में भी बहन हमारी मदद करेंगी. बहुत आत्मिक गीत के द्वारा उत्तम गलाबी प्रभु आपको दिया है. गॉड ब्लेस यू. आइए हम समय को विलंब न करते हुए परमेश्वर के अनमोल वचन में जाएंगे और हमारे आदरणीय पाहुन सेवक भाई रोशन मसीह को, जो पंजाब होशियारपुर के आसपास से हैं, हम निवेदन करेंगे कि वह वचन के लेकर परमेश्वर की अगुवाई में वो हमारा मदद करेंगे. प्रभु आपको आशीष करे. गॉड ब्लेस यू ब्रदर रोशन. प्रभु आपको बहुत आशीष करे. यस, गॉड ब्लेस यू ब्रदर. धन्यवाद बहुत आप सभी का. यस ब्रदर, थैंक यू. खुदावंद के नाम को महिमा मिले. आइए हम पहले प्रार्थना करते हैं या फिर पहले वचन पढ़ेंगे फिर हम प्रार्थना करेंगे. यस, आमीन. तो आइए हम वचन में से निकालते हैं उत्पत्ति की किताब 1 अध्याय और उसके 14 वचन हम पढ़ेंगे. खुदावंद के वचन में से उत्पत्ति की किताब है 1 अध्याय और 14 आयत. फिर परमेश्वर ने कहा, दिन को रात से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में ज्योतियां हों और वे चिन्हों और नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हों. और वे ज्योतियां आकाश के अंतर में पृथ्वी पर प्रकाश देने वाली भी ठहरे. आइए हम प्रार्थना करते हैं. हमारे प्रभु यीशु मसीह, हम यहाँ वचन में तेरे महान प्रबंध को देखते हैं, महान उस नियंत्रण को प्रभु, जो खुदाबंद आपने अपने वचन के द्वारा किया हुआ है. और हम सब जब तेरे इस वचन को देखने के लिए जाते हैं, हम आपकी मदद मांगते हैं प्रभु.
सहायता करना और वचन को हमारे लिए खोलना, खासकर जब हम एक नए वर्ष की शुरुआत में हैं और पुराना वर्ष खत्म हो गया, बीत गया है और यह एक नई शुरुआत है, एक नई बिगनिंग है। और हमने यहाँ तेरे वचन में देखा कि प्रभु जब तूने धरती आकाश की सृष्टि की तो समूहों और चिन्हों और वर्षों और दिनों के लिए, ताकि ये सब चीजें एक प्रबंध में हो, आकाश में चंद्रमा को और सूर्य को बनाया, दो बड़ी ज्योतियों को बनाया, और यह सब चीजें तेरी ही मर्जी के नेक इरादा से हुई हैं। और हम सभी चीजों के लिए आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु, और इन सभाओं के लिए जो चल रही हैं धन्यवाद। भाई मिश्रा भाई के लिए प्रभु हृदय पर बोझ डाला ताकि वह इस साल फिर इसी तरह सभाएं कर सकें, और हमारी प्रार्थना है जो भी सभाएं आने वाली हैं उन पर पिता तेरी आशीष हो। कल की सभा के लिए भी बहुत धन्यवाद करते हैं, और अभी आपके वचन के द्वारा हमारी सहायता हो, इनकरेजमेंट मिले सभी को, और हम इस नए वर्ष में हमें क्या करना है, आगे कैसे चलना है, इन सब चीजों को देखें और आत्मिक लाभ प्राप्त कर सके। सभी कुछ प्रभु तेरे अनुग्रहकारी हाथों में देते हैं, और यह प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। सब कोई बैठ जाएंगे, और भाई रोशन को यदि बुरा ना लगे तो मैं थोड़े उड़िया वालों के लिए उसको अनुवाद करना पसंद करता हूँ, यदि मैं कर सकूं तो अच्छा रहेगा। जी बहुत बढ़िया, गॉड ब्लेस यू। तो हम कुछ बातें करेंगे, नए वर्ष की शुरुआत होने वाली है और पुराना वर्ष बीत गया है लगभग, इसी के बारे में सुनेंगे। क्या बोल रहे हो बताओ ब्रदर जी, आवाज सुन रही है आपको? यस ब्रदर, क्षमा कीजिएगा, थोड़ा माइक का सेटिंग कर रहा था मैं। जी जी जी, तो हम देखते हैं कि नया साल शुरू होने वाला है। अबे हमें देखो चूंकि नूतन वर्ष आरंभ हवा को जाऊ अच्छी, और पुराना वर्ष बीत गया है, और अमर पुराना वर्ष शेष हो जाई। तो वचन बताता है कि ये जो सूर्य चंद्रमा सब है, ये दिनों वर्षों और महीनों के लिए ठहराए गए हैं। अजय प्रकार परमेश्वर का वाक्य मन को कोई था ये दिनों मासो किंबा वर्षो ये सब आरंभ हवा पाई परमेश्वर उप आकाश रे ये प्रकार सूर्य चंद्र नक्षत्र मन को रखी अच्छा। तो हम देखते हैं कि सभी जो दिखाई देने वाली शरीरक वस्तुएं हैं जो परमेश्वर ने विश्व में बनाई हैं, देखू जे परमेश्वर स्वाभाविक भाव रे शारीरिक भाव रे देखा जाउथवा ई प्रकार विषय वस्तु मानकु जाकी से स्थापन करियो छंती बा रखियो छंती, इन सभी का एक आत्मिक महत्व है। ई समस्त रे गुटे आत्मिक अर्थ मध्य बा महत्व मध्य रहिछि। और हम मेरा विषय आज है नए वर्ष का महत्व। आज ही अमर कहिबार उत्कर्ष रो यानी तर संदर्भ हुचि नूतन वर्षर महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ द न्यू ईयर। आमेन। सो हम देखते हैं
यदि मैं भूल कर रहा हूँ भाई, इस करेक्शन कर लेंगे। जी जी, इम्पोर्टेंस ऑफ द न्यू ईयर पर हम बात करेंगे। नूतन वर्ष और महत्व रे आज मु कथा कोई भी। तो यो चीजें हमें दिखाई देती हैं और यो भी शारीरिक वस्तुएं हैं परमेश्वर ने बनाई, उन सब का एक आत्मिक महत्व है। एणु आज जे प्रकार हमें पवित्र अंश रे पढ़िलु जहाँ परमेश्वर आकाश मंडल रे विभिन्न नक्षत्र रूप रे रखी अछंती, तार किछि आत्मिक अर्थ मध्य रही छि। प्रत्येक चीज जो दिखाई देने वाली है और शारीरिक है, फिजिकल है, उसके पीछे कोई अदृश्य आत्मिक कुछ चीजें हैं। एणु मोर भाई भोनी मानी, परमेश्वर जे सब विषय शारीरिक भाव रखी अछंती तार पछरे एक आत्मिक विशेष रहस्य विषय मध्य पछरे रही अछि। उदाहरण के लिए हम सभी की एक देह है, एक शरीर है। ये प्रकार उदाहरण स्वरूप रे मु कहि परे आम मन कर एक शारीरिक देह अछि और इस शरीर का बॉडी का यो है पर्पज है कि इसमें मनुष्य का जीवन रह सके। ये शरीर और गठन रो उद्देश्य हुची जे प्री मनुष्य रो जीवन एई भीतरे रही पारे। और ये जो बॉडी है, ये शरीर है, ये दिखाई देने वाला है। एणु ये शरीर टा जहाँ आखिरे देखा जीवार वस्तु अटे, लेकिन जो इस बॉडी के अंदर जीवन है वह इनविजिबल है, वह दिखाई नहीं देता। किंतु इस शरीर भीतरे थिबार जो जीवन जहा को कहा जाए तहा अदृश्य अटे, आखिरे देखा जाए नहीं। देखते हैं कि आदमी के दो पहलू हैं, एक दिखाई देने वाला है, एक ना दिखाई देने वाला है। एणु मैं बुझी पारुचु जे जो मनुष्य को प्रभु तैयारी कले बा निर्माण कले तार दुईटा अंश रही अछि, गोटे आखिरे देखा जीवार अंश बा भाग एवं आ गोटे अदृश्य भाग और देखा जाई पारिबो नै। मनुष्य की सच्चाई जो रियलिटी है वह निर्धारित है उस चीज पर जो दिखाई नहीं देता है। एणु एबे आपण माने जेडा जानी थांतु जे मनुष्यर प्रकृत जो वास्तव विषय जोटा सत्यता रही छि ताहा से अदृश्य विषय तै होउछि तार विषय। जब कोई मनुष्य मर जाता है तो उसका आत्मा और प्राण उसे छोड़कर चला जाता है। मनुष्य जेतले मरी जाए तार आत्मा एवं तार प्राण ताकु छाड़ी गिरी चली जाए, पर उसकी बॉडी जो दिखाई देने वाली है वही रहती है। किंतु तार जो शरीर बोली के भागटी जहां शारीरिक चक्षुरे देखा जाई थाए ताहा ही केवल पड़ी रही थाए। तो चाहे सभी जानते हैं कि आदमी अब नहीं रहा, वह मर गया है। एणु जेतले मनुष्य टी मरी जाए समस्त जानंती जे से मनुष्य आउ नाही, से मरी जाई अछि, लेकिन उसकी बॉडी फिर भी हमारे पास रहती है। आ मरी गला परे तार मृत शरीर टी एबे सुद्धा आमो पाखरे रही अछि। तो यो रियल है, यो दिखाई नहीं देता, वह चला जाता है। एणु जे रियल जे वास्तव विषय जे जा शरीर भितरे लुची रहितला जा देखा जाउ नतला, से मनुष्य मरी गला परे छाड़ी गिरी चली गला। तो किसी भी व्यक्ति की जो असलियत है इस पर निर्धारित नहीं है जो दिखाई देता है, लेकिन उस पर आधारित है जो दिखाई नहीं देता। एणु मोर भाई और भोनी मनी, मनीषर आखि द्वारा जहां देखा जाए ताहा जे वास्तव से प्रकार नुहे, बरं कामे कही परिवा जहां न देखा जाउतबा विषय ताहा ही वास्तव अटे। इसी तरह सारे जो विषय में प्रबंध है परमेश्वर के, एणु यही प्रकार भाव परमेश्वर करी थिवार प्रत्येक विषय जहां से प्रबंध करी अछंती
और उसका बाहर का एक दिखाई देने वाली शक्ल है, एक रूप है। प्रबंध मान किसी बाहर आखिर देखा जावा विषय बद्ध रही, लेकिन उसके भीतर जो है एक दिखाई देने वाले के अंदर ना दिखाई देने वाली कोई विषय सूची या भीतर की कोई सामग्री है। एणु आपण माने एटा बुझी नेबे जे परमेश्वर जो देखा जिबार वस्तु भाग को जहां रखी छंती ता भीतरे न देखी परिवार विषय वस्तु को भी लुचे के रखी छंती। तो जो बाहर की फॉर्म्स हैं, शक्ल हैं या बॉडीज हैं, वह तो दिखाई देती हैं, लेकिन उसके भीतर का जो कंटेंट्स है, सामग्री है भीतर की, वह दिखाई नहीं देती है। एणु बाहर जो शरीर भाग जहां को आखिर देखा जाई पारे से शरीर भाग भीतर ये प्रकार मध्य विषय वस्तु रही ची जहां आखिर देखा जाई पारे नहीं। तो बाहर का जो रूप है वह अंदर के भीतर के उस सामग्री को या विषय सूची को बताता है, उसके बारे में बात करता है। एणु आपण माने निश्चय जानंतु जिस मनुष्य शरीर भीतर जो भागटी रही तहार अंश विशेष को बाहर शरीर भाग प्रदर्शित करी था। तो इसी तरह हम देखते हैं कि दुनिया में हमें दिखाई चांद सूरज ये सितारे सब दिखाई देते हैं, ठीक सही प्रकार आज यदि संसार में जहाँ को चंद्र सूर्य करी आखि सामने देखी पारुचु एक प्रकार विषय वस्तु स्वाभाविक रही अच्छे। और बाइबल हमें बताती है कि ये चंद्रमा या सूर्य ये सब जो प्रबंध है ये समय से इसका संबंध है। देखो तो एणु बाइबल जे प्रकार प्रकाश करे परमेश्वर आकाश मंडल जो नक्षत्र विषय को निर्माण करी सब समय सहित संबंधित है। और 365 दिन होते हैं साल में, 30 दिन है महीने में और 24 घंटे हैं दिन में। एणु जे प्रकार हम जानू जे वर्ष रे 365 दिन हो थाए, मास रे प्राय 30 दिन हो थाए, गुटे सप्ताह रे 7 दिन हो थाए, ए प्रकार भाव रे समय रो गति चली थाए। क्योंकि यहाँ हमने पढ़ा कि ये चंद्रमा ये सूर्य है युतियां है नियमित समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो। एणु जे प्रकार हमें एबे पढ़ी लू आदि पुस्तक तार एक पर्व रे आपण माने देखी पारुथिबे तार 14 पद रे जे प्रकार एठी पाठ करा जाई छी परमेश्वर को सृष्ट वस्तु भीतरे लेखा जाए एठी से सब चिन्ह और ऋतु और दिवस और वर्षर कारण हेंतु। तो सभी लगभग लोग यह जानते हैं कि यह जो प्रबंध है इसको हम खगोल विज्ञान कहते हैं, यह इसका संबंध खगोल विज्ञान से है, सूर्य चंद्रमा सब चीजों का। एणु मोर भाई भौणी माने आमे माने समस्त जानू ये आकाश मंडल रे जे सब परमेश्वर नक्षत्र माला जा समय तैयारी करा जाई छी ताकु हिंदी रे खगोल विज्ञान बा उड़िया रे आकाश मंडलीय ज्ञान विषय कहा जाए। और वह यहाँ तक भी बताते हैं कि ये समय और जो ये ऋतुएं हैं ये सब जो है वो जो सृष्टि है उसको प्रभावित करते हैं। एणु एठरे मध्य हमें जानू बा कहा जाए ये समस्त जहाँ परमेश्वर जहाँ को नक्षत्र भाव में विभिन्न रूप में बनी छती यह समय को मध्य प्रभावित करे। तो चाहे वह जानते हैं कि ये ऋतुओं और सीजन्स या फिर हमारे टाइम्स हैं, ये सब चीजें हमारी जो लिविंग थिंग्स हैं, जो क्रिएशन है, उस सब को ये प्रभावित करते हैं। एणु
ଆମେ ଏଠି ଦ୍ୱାରା ଜାଣୁଛୁ ଯେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଯେତେ ପ୍ରକାର ସୃଷ୍ଟିରେ ଜୀବିତ ବସ୍ତୁ ଜୀବିତ ପ୍ରାଣୀ ତାକୁ ଏଇ ଯୋଉ ନକ୍ଷତ୍ରମାଳା ପ୍ରଭାବିତ କରିଥାଏ चाहे वह इसकी जो बाहर की फॉर्म्स हैं, बाहर की बॉडीज हैं, सूर्य चंद्रमा सब इसके बारे में तो वह जानते हैं। देखो तो ये जो सूर्य चंद्र नक्षत्र जहां भी जोटा बाह्य रूप से देखा जाकर एक शरीर अच्छी यार मध्य किछ विशेष उद्देश्य परमेश्वर ताकू पृथ्वी जीवित प्राणी सहित संबंध रखी लेकिन इसका जो इनवर्ड इनवर्ड एंड इनविजिबल है जो अंदरूनी है और ना दिखाई देने वाला जो संबंध है इसके बारे में उनको कुछ भी पता नहीं है अब हमें जितकी जानी छु बाहर ऊपर जानी छु किंतु परमेश्वर को वाक्य अनुसार यही जो विभिन्न नक्षत्र रूप से प्रभु जा शरीर स्वाभाविक भाव में बनई तार भीतर जो जिनस गुड़िक जोटा आखिरे देखा जाए नहीं ता विषय मनुष्य किसी जाने नहीं वह इसके बारे में नहीं बता सकते हैं क्योंकि उनको तो बाहर के आउटवर्ड फॉर्म्स जो है इसी के बारे में जानकारी है अंदरूनी नहीं एणु ये नक्षत्रमाला जो भूगोल विज्ञानी माने खगोल विज्ञानी माने यहा विषय भीतर थिवार विषय वस्तु बाबद किसी कही पारे ना जानती नहीं तो यो अंदरूनी प्रबंध है उसके बारे में ये किस तरह संचालन कर रहा है इसके बारे में उनको समझ नहीं है किंतु समाने यद्यपि विज्ञानी कहा जाए किंतु समाने यही स्वाभाविक शरीर देह धारण करितवा सूर्य चंद्र नक्षत्र भीतर आत्मिक विषय को तांकु जाना नहीं से जानती नहीं यब हाँ यहाँ एक 14 का अध्ययन करते हैं उत्पत्ति में उत्पत्ति का मतलब है दुनिया की शुरुआत एणु यदि आदि पुस्तक जहां को आदि पुस्तक बोली कहा जाए आदि बोली कहा जाए ता होची समस्त सृष्टि रो प्रथम एवं यदि यहां को आमे अध्ययन करू एक पर्व तार 14 पद रे तो वचन बताता है कि परमेश्वर ने आकाश में ज्योतियां बनाई ताकि हमें वह रोशनी दें ज्योति दें एणु एटे लेखा जाए परमेश्वर आकाश मंडले किछि ए प्रकार ज्योतिर्गण निर्माण कले तार एकमात्र उद्देश्य जेपरि समाने एक आलोक को प्रदान करंती और सिर्फ हमें वह ज्योति ही ना दें बल्कि इसके अलावा वह चिन्हों और नियमत नियत समय और दिनों को भी बताएं आमेन एणु समाने केवल आलोक जे प्रदान करिवे से प्रकार उद्देश्य रे परमेश्वर आ निर्माण करिनांती किंतु आमे जे प्रकार पढ़िलु ए देहात द्वारा ए सब द्वारा चिन्ह ऋतु बा दिवस आउ एवं वर्षर समाने कारण हो और यब हम प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय और उसकी 23 आयत पढ़ते हैं और यदि हमें प्रकाशित वाक्य तार 21 पर्व 23 पद को यदि हमें अध्ययन करू तो वहां लिखा है कि उस नगर में सूर्य और चांद के उजाले की आवश्यकता नहीं क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला हो रहा है और मेमना उसका दीपक है और ये प्रकाशित वाक्य तार 21 पर्व और 23 पद रे लिखा जाए ये प्रकार ये प्रकाशित वाक्य रे आलोक निमंते से नगरी रो सूर्य की चंद्र रो प्रयोजन नहीं कारण परमेश्वरंकर गौरव ताकु आलोकित करे ओ मेसो शावक सेतिर प्रदीप स्वरूप तो यहां हमें पता चला कि जो नया यरूशलम है वहां ना तो चांद की जरूरत है और ना सूरज की जरूरत है क्योंकि परमेश्वर खुद ही वहां रोशनी होगा देखो तो एणु एठी हमें जणा पड़ला पढ़ी बात द्वारा जे परमेश्वर को वाक्य रे लिखा जाए
ଯେଠି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଜ୍ୟୋତିର୍ଗଣର ଦରକାର ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ପରମେଶ୍ୱର ସେଥିର ନିଜେ ପ୍ରଦୀପ ସ୍ୱରୂପ ତ ବହାଁ ଜରୁରତ ନାହିଁ ହୋଗି କି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଚମକେ ଆଉ ଜରୁରତ ନାହିଁ ହୋଗି କି ଚାନ୍ଦ ଆପଣ ଚାନ୍ଦନୀ ଦେ ବହାଁ ଏଣୁ ଏଠି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଥିବାର ବା ସୃଷ୍ଟି କରାଯାଇଥିବାର ଏଇ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଯାହାକି ଆକାଶମଣ୍ଡଳରେ ଜ୍ୟୋତିର୍ଗଣ ଭାବରେ ଲେଖାଯାଏ ତାଙ୍କର ଏଠି ମନ୍ଦିରରେ କିଛି ପ୍ରୟୋଜନ ନାହିଁ ଆମେ ଦେଖିପାରୁଛୁ ତ ଏକ ଦିନ ଯେ ସମୟ ଚିହ୍ନ ବର୍ଷ ଇଏ ସମାପ୍ତ ହୋଇଯାଏଙ୍ଗେ ତାଦ୍ୱାରା ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛୁ ମୋର ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ଯଦି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଚନ୍ଦ୍ର ନକ୍ଷତ୍ର ମାଳାରେ ଯଦି କିଛି ପ୍ରୟୋଜନ ନାହିଁ ତାହେଲେ ଦିନ ବର୍ଷ ମାସର ମଧ୍ୟ ଆଉ କୌଣସି ରହିବ ନାହିଁ ये दिखाता है कि जो दिन है जो महीने हैं जो साल हैं और जो ऋतु हैं यह सब चित्रण हैं जिसका संबंध परमेश्वर के साथ है एणु मोर भाई और भौणी माने परमेश्वर कर सृष्टि रे यही समस्त विषय वस्तु द्वारा जहाँ ऋतु द्वारा हो समय द्वारा हो मास किंबा वर्षर ବିଷୟ କାରଣ ହଉଛି ଏଇ ସବୁ ପଛରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ବିଶେଷ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟର କିଛି ଚିହ୍ନ ରହିଅଛି ତ ଚାନ୍ଦ ଓ ସୂରଜ ବସ୍ ସିର୍ଫ ମହଜ ଏକ ସିମ୍ବଲ ହୈ ଏଣୁ ଏଇ ଚନ୍ଦ୍ର ବା ସୂର୍ଯ୍ୟ ବା ନକ୍ଷତ୍ର ଗୁଡିକ ଆମେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବୁଝିପାରୁ ଏଗୁଡିକ କେବଳ ଏକ ପ୍ରତିବିମ୍ବ ଅଟନ୍ତି ପ୍ରତିବିମ୍ବ ସିର୍ଫ ପ୍ରତିବିମ୍ବ ହେଁ ये आउटवर्ड फॉर्म्स हैं लेकिन इसका इनर जो अंदरूनी रियलिटी है वह यीशु मसीह है आमेन एणु एठी ए बाहर बाह्य रूप रे चंद्र हो सूर्य हो नक्षत्र गुड़ी करो केवल प्रतिबिंब मात्र छाया स्वरूप रे अछंती किंतु जदि भीतर विषय को देखिबा वास्तव रे से होछंती प्रभु यीशु ख्रीष्ट क्योंकि आकाश मंडल और सभी रचना ये सब परमेश्वर की महिमा का वर्णन करती हैं ଏଣୁ ଆକାଶ ମଣ୍ଡଳ ଏବଂ ତାଙ୍କର ସମସ୍ତ ସୃଷ୍ଟର ରଚନା ବସ୍ତୁ କେବଳ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମହିମା କରନ୍ତି ପୁରାନା ନିୟମ ସମାପ୍ତ ହୋତା ହେ ତ ମଲାକି 4:2 ମେ ଏହି କହା କି ତୁମାରେ ଲିଏ ଧର୍ମ କା ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉଦୟ ହୋଗା ଆଉ ଯଦି ପୁରାତନ ନିୟମ ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ହେଇଯାଏ ଧ୍ୟାନ ଦେବେ ସେତେବେଳେ ମଲାକି ତାର 4:2 ଲେଖାଯାଏ କି ଧର୍ମ ରୂପ ସୂର୍ଯ୍ୟ ସେତେବେଳେ ଉଦିତ ହେବ तो यहां पर लिखा है कि यो धर्म का सूर्य उदय होगा ये यीशु मसीह के बारे में है तो यीशु मसीह सूर्य है एणु ध्यान दबा में ये धर्म सूर्य सूर्य बाबद रे जहां मलाखी 4:2 लेखा जे सी जिते उदित हेबे ये आउ केही नहीं से परमेश्वर प्रभु जीशु ख्रीष्ट को बुझाए जे दयांकर आगमन कर विषय अछि यद्यपि सूर्य तो आकाश में पहले ही है तो हमें एक नए सूर्य की क्या आवश्यकता है एणु एठे हमें बुझीबार विषय जेतेबेले हमें सृष्टरु सृष्टि समयरु देखी अछु जे सूर्य जदि सृष्ट वस्तु भाबरे रही अछि ताले मलाखीर शेष अंश रे काई की ठे लेखा गला जे एक धर्म रूप सूर्यर प्रयोजन हबो तो वह यो वचन को जानते हैं वह इसका जवाब दे सकते हैं एणु जो माने वाक्य को जानंती सेई माने यतार उत्तर देई पारंती कि यो आकाश पर सूर्य दिखता है वह तो आउटवर्ड फॉर्म है या तो बाहरी रूप है यो एक यस हाँ भाई अब आकाश रे जो सूर्य अच्छी से तो केवल बाहरी रूप रे देखा जाओ तुम्हारे को भी सोई वस्तु रो सूर्य अच्छी वह सूर्य तो एक प्रतिबिंब दिखा रहा है यो अदृश्य सूर्य के बारे में बता रहा है यो प्रभु यीशु मसीह है
Amen. ଏଣୁ ଏଇ ବାହାରର ଉପର ଯୋଉ ସୂର୍ଯ୍ୟଟି ସେ ବାହାରର ଉପରେ ଶରୀରରେ ଥାଇ ସେ ଏହା ଆମମାନଙ୍କୁ ଜଣାଉଅଛି ଯେ ଏକ ଭିତରରେ ଅନ୍ଦର ଅନ୍ତରର ଏକ ସୂର୍ଯ୍ୟର ବିଷୟକୁ ସେ ପ୍ରଚାର କରୁଅଛି ଯାହା ଭିତରେ ରହିଛନ୍ତି ଇସଲିଏ ୟୋହନ୍ନା 1:14 ମେ ଲିଖା ହୈ କି ପ୍ରଭୁ ୟେଶୁ ମସିହ ଯୋ ହୈ ୱେ ଜଗତ କି ଜ୍ୟୋତି ଉସମେ ଜୀବନ ଥା ଔର ୱେ ଜୀବନ ମନୁଷ୍ୟ କି ଜ୍ୟୋତି ଥା ଏଥିପାଇଁ ଜହନ ଲିପ୍ତ ସୁସମାଚାର ତାର ଏକ ପର୍ବ 4 ଲେଖାଯାଏ ଯେ ତାଙ୍କ ଠାରେ ଜୀବନ ଥିଲା ଆଉ ସେଇ ଜୀବନ ମନୁଷ୍ୟ ମାନଙ୍କର ଜ୍ୟୋତି ଔର 1:4 ମେ ଲିଖା ହୈ କି ପ୍ରଭୁ ୟେଶୁ ମସିହ ଯୋ ହୈ 1:4 କି ୱେ ଲୋଗୋ କି ଜ୍ୟୋତି ହୈ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଲେଖାଯାଏ ସେ ମନୁଷ୍ୟ ମାନଙ୍କର ଜ୍ୟୋତି ତ ୟେଶୁ ମସିହ ଜ୍ୟୋତି ହୈ ମତଲବ ୱେ ସୂରଜ ହୈ ହମାରା ସୂରଜ ହୈ ଏଣୁ ଯଦି ସେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଜ୍ୟୋତି ଅଟନ୍ତି ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଆମେ ଭାବିପାରିବୁ ବା ଜାଣିପାରିବା ସିଏ ଆମର ସୂର୍ଯ୍ୟ ରୋଶନୀ କୁ ତବି ସ୍ପର୍ଶ କରି ସକତେ ହୈ ଜବ ୱେ ପ୍ରଭୁ ୟେଶୁ ମସିହ କୁ ସ୍ପର୍ଶ କରତେ ହୈ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଯୋଉମାନେ ଯେ ସେଇ ସୂର୍ଯ୍ୟର କିରଣ କୁ ଯୋଉମାନେ ସ୍ପର୍ଶ କରିପାରନ୍ତି ସେତେବେଳେ ସେମାନେ କରିପାରନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ସେମାନେ ସ୍ପର୍ଶ କରିପାରନ୍ତି ଇସିଲିଏ ଦିନ ମହିନେ ସାଲ ଓ ଋତୁ ପ୍ରତିବିମ୍ବ ହେଁ ଏଣୁ ଏଇ ଦିନ ମାସ ବା ବର୍ଷ ଏଇ ସବୁ କେବଳ ଏକ ପ୍ରତିବିମ୍ବ ଅଳ୍ପ ଦିନିଆ ପାଇଁ ସବୁଦିନଙ୍କ ପାଇଁ ନୁହେଁ ଔର ଇନକେ ଅନ୍ଦର ବହୁତ ହି ଭେଦ ଭରି ଅନ୍ଦରୁନୀ ସାମଗ୍ରୀ ହୈ ଯୋ ଖୁଦ ମସିହ ୟେଶୁ ଆପ ହୈ ଏଣୁ ଏଇ ସମସ୍ତ ଯାହାକୁ ଆମେ ଋତୁ କହିଥାଉ ସମୟର ଘେରା ଭିତରେ ଅଛି ଏଇ ସମସ୍ତଙ୍କର ମୂଳ ବସ୍ତୁ ଯାହାକୁ ଆମେ କହିପାରିବା ସେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଅଟନ୍ତି हम देखते हैं कि परमेश्वर ने जो कुछ भी बनाया रचा वह बुद्धि से रचा है प्लान है देखी पारुचु परमेश्वर जहां भी किसी रचना करी अछंती बहुत बुद्धि रो सहित करी अछंती उसकी योजना है इसके पीछे तार पछरे परमेश्वर को निजर योजना रही अछि और जब उसने दुनिया को बनाया उसने ऋतुओं या दिनों या महीनों या सालों में से क्यों बांटा इस तरह ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଅନୁସାରେ ତାହେଲେ ଏଠି ଗୋଟେ ବିଷୟ ଆସେ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଯେତେବେଳେ ଏଇ ସମସ୍ତ ନକ୍ଷତ୍ରମାଳାକୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ସୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି ଏହା ଦ୍ଵାରା ମାସ ଏହା ଦ୍ଵାରା ବର୍ଷ ଏହା ଦ୍ଵାରା ସପ୍ତାହ ଏଇ ସମସ୍ତ କାହିଁକି ଏ ପ୍ରକାର ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ବିଭାଜିତ ହୁଏ ଅସଲ ମେଁ ଯା ପରମେଶ୍ୱର ମାନେ ଦିନ ମହିନ ଔର ବର୍ଷ କୁ ବନାୟା ତ ହମାରେ ଲିଏ ଉସନେ ମୌକା ଯୋ ହୋତା ଅପରଚୁନିଟିଜ ପ୍ରିପେୟର କି ହୈ ଏଣୁ ଏତେବେଳେ ଆମେ ବୁଝିବାକୁ ଯିବା ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଯୋଉ ଦିନ ଦିନ ପରେ ମାସ ମାସ ପରେ ବର୍ଷ ଏଇ ସମସ୍ତ ବିଷୟକୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ବନେଇଛନ୍ତି ଶାରୀରିକ ଭାବରେ ଏବେ ଆମକୁ ସୁଯୋଗ ଅଛି ଯେ ଏହା ଭିତରେ ଆମେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମହତ୍ ବିଷୟକୁ ଦେଖୁ ତ ବିଜ୍ଞାନ ଯୋ ସାଇନ୍ସ ଆମେ ବତାତା ହେ କି ଯୋ ଚିଜେ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟେନ୍ସ ମେ ହେ ଯୋ ହୋନ୍ଦ ମେ ହେ ଚିଜେ और जो बढ़ती है जीवित वस्तुएं चीजें चाहे वे प्लांट हो चाहे वे पशु हो वे सब भी जो है दिन महीनों सालों के साइकिल से नियंत्रित होती है एणु मोर भाई और भौणी माने जेते जीवित प्राणी अच्छा जहाँ उद्भिद गच्छलता बोली कहा जाए जो मान जीवन रे दिने समानकर वृद्धि साधन हुए तो एमानकर वृद्धि साधन रो पछरे एई आकाश रो नक्षत्र मालार समस्तंकर कारण रो एमानकर समस्त विषय होती थाए सो परमेश्वर ने ठहराया दिनों को महीनों को सालों को ताकि
जो एग्जिस्टेंस है और जो जीवित चीजों की ग्रोथ है वह इनके साथ हो। एथि पई एडे जानिबा विषय परमेश्वर जो विभिन्न प्रकार रे नक्षत्र माला को सूर्य चंद्र ग्रह इत्यादि रे निर्माण बा सृष्टि कले स्थापित कले तार पछरे एडी परमेश्वर एडी किछि विशेष विषय को आम मान को पई रखियो छंती। कोई भी जो किसान है वह जानता है कि एक प्लांटिंग का और बीज बोने का एक खास निर्धारित समय होता है। एणु कौन सी भी कृषक लोक जे चाष करे सी जेते बेले चाष करिवार विद्या बुद्धि ताकु जणा अछि जे से कोनटा देखि कि चाष करे एई नक्षत्र माला रो किछि विषय कु चिन्ह कु देखि कि ही जे चाष करे। और अगर वह है उस समय से चूक जाता है जो समय बोने का है अगर वह उस समय में बो नहीं पाता है। और जेते बेले आमे जानू जेते बेले उडे चाष करिवार लोक कृषक एई प्रकार समय को देखि यदि केबे अवहेला हो जाए विलंब हो जाए चाष करिवारे आ तार द्वारा से चाष करि पारे नहीं ताले आमे तार विषय को आमे बुझीछु तो फिर उसे अगले वर्ष तक के लिए इंतजार करना पड़ेगा। वह कभी भी अपना बीज नहीं बो सकता जब चाहे। यदि तार बीज बुणिवार समय को से अतिवाहित कर दिए विफल हो जाए ताले ताकु आउ गुटे वर्ष पर्यंत अपेक्षा करबा को पड़िबो बीज बुणिबा पई कारण तार समय चली जाई अछि। क्योंकि बीज बोने की जो अपॉर्चुनिटी जो समय था उसके पास वो निकल गया। एणु आमे जानू से काई की अपेक्षा कला कारण जो बीज बुणिबा पई मंजी बुणिबा पई ताकु एक सुजोग प्रभु देइथले ई समस्त नक्षत्र गुडी को देखी ता से अवमानना कला बा विफल हो गला तो वे अगले वर्ष तक के लिए इंतजार करेगा। नेक्स्ट ईयर वो बीजेगा फिर बीज अपना तेतिमी से आओ गुटे वर्ष तक अपेक्षा करबा को पड़िबो बीज बपन करबा पई। अगर ये दुनिया परमेश्वर ने जो बनाई ये यूनिवर्स है अगर ये सिर्फ एक ही दिन होता बहुत लंबा सालों का एक ही दिन तो कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं होती हमारे पास। आमे माने बुझी पारुछु जदि समस्त सृष्टि रो समय काल को जदि गुटे दिन रे परमेश्वर ताकु बांधी थांते ताले केते बड़ो दिन हो जाय था। तो सिर्फ हमारे पास एक ही सिर्फ जीवन में एक ही हमारी एग्जिस्टेंस के लिए या हमारी ग्रोथ के लिए या बीज बोने के लिए सिर्फ एक ही अपॉर्चुनिटी होती बस। और यदि यही प्रकार परमेश्वर सृष्टि रे गुटिए दिन पई ही समस्त को रखी थांते वर्ष मास करि न थांते ताले गुटिए दिन ही अमर केवल सेई दिन टाई थांता सुजग रूप रे ता परे आउ दिन नहीं। तो परमेश्वर का धन्यवाद हो कि उसने बहुत इस तरह दुनिया को बनाया कि हमारे पास बहुत सारे मौके हों। Amen, brother. God bless you. एनु आमे जानी परुचु परमेश्वर केते प्रेममय आमन को गोटिए दिनर सुजोग दबा को पसंद न करी से हम को वर्ष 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 करी रखिले जे प्रकार आमे अनेक सुजोग को पाई परु। और अगर हम इस वर्ष फेल हो गए या कुछ खराबियां हो गई तो कोई नहीं अगला वर्ष उसने एक और मौका दिया हमें। एणु आमे देखी पारुछु यदि आमे गोटे वर्ष विफल हे गलु कोनसी भी काम रे ताले परमेश्वर आमन को आहुरी गोटे वर्ष भी रखी छंती आमे ताले निश्चय जत्न करिबा। अगर हम इस वर्ष फेल हो गए असफल हो गए सक्सेस नहीं हो सके तो हम नए वर्ष दोबारा शुरू कर सकते हैं।
ଏଣୁ ଏଇ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷରେ ଯଦି ଆମେ ବିଫଳ ହେଇଗଲୁ, ଆମେ ଯଦି ସେଇ ପ୍ରକାର ଯୋଉ ଯୋଜନାରେ ପରମେଶ୍ୱର ଆମକୁ ସୁଯୋଗରେ ଆମକୁ ଦେଇଥିଲେ କରିପାରିଲୁ ନାହିଁ, ତାହେଲେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ପାଖରେ ଆଉ ଏକ ବର୍ଷ ପ୍ରଭୁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଯୋଉ ବର୍ଷରେ ଆମେ ସେଇ ପୂର୍ବ କାମକୁ କରିପାରିବା। और यह नियम सिर्फ जीवित चीजों पर ही लागू नहीं है बल्कि दूसरी चीजों पर भी लागू होता है। एणु मोर भाई और भोनी माने या केवल ये नक्षत्र माला सहित ही संबंधित ताहा नुए, या अन्य विषय पई मध्य संबंधित अटे। वह चाहे हमारा बिजनेस हो, चाहे पढ़ाई लिखाई हो, चाहे हमारा कैरियर हो। एणु मोर भाई और भोनी माने ए यार संबंध आमर निजर विभिन्न प्रकार व्यवसाय हेइ पारे, आमर पाठ पढ़ीबार विषय हेइ पारे, आमर भविष्यतर कोनसी निजर स्थिति को हेइ पारे, समस्तक सहित यह जुड़ित अछि। और अगर हमारा बिजनेस इस साल अच्छा नहीं रहा तो हम अगले साल अच्छी तरह से और आने वाले साल में शुरू कर सकते हैं और बढ़िया ढंग से। ଏଣୁ ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ ଧରି ନିଅନ୍ତୁ ଏଇ ବର୍ଷରେ ଆମେ ନିଜର ବେପାରକୁ ନିଜର ବ୍ୟବସାୟକୁ ଉତ୍ତମ ଭାବରେ କରିପାରିଲୁ ନାହିଁ, ତା ମାନେ ଆମକୁ ଦୁଃଖ କରିବାର ନାହିଁ, ଆମମାନଙ୍କୁ ଆଉ ଏକ ବର୍ଷ ମଧ୍ୟ ଅଛି ଯୋଉଟାରେ ଆମେ ନିଜର ବ୍ୟବସାୟକୁ ସୁସ୍ଥିର କରିପାରିବା। और अगर हमारा एग्जाम अच्छा नहीं हुआ और हम स्कूल में असफल हो गए तो हम डिस्करेज ना हुए बल्कि अगले साल हम दोबारा एग्जाम दे सकते हैं। आमीन आमीन। एथिपई आमे बुझीनेबा जदि आज आम धरिनंतु परीक्षार्थी माने परीक्षा रे विफल हे गले फेल हे गले आउ समानकर कोनसी भलो रिजल्ट आसिला नै किंतु सेतरे दुख करिवार विषय नै, आम मानको पई आउ एक वर्ष प्रभु रखिछंती जार पई आमे जत्न हेकि आगु को बढी पारिबा। और अगर हम इस वर्ष हमारे कैरियर में फेल हो गए हैं तो हमें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं क्योंकि नया साल आ रहा है। ଏଣୁ ଏଇ ବର୍ଷ ସାରା ହେଇପାରେ, ସେ 2021 ବି ହେଇପାରେ, ଯଦି ଆମର ନିଜର କୌଣସି କ୍ୟାରିୟର ବନେଇବା ପାଇଁ ନିଜର ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଆମେ ବିଫଳ ହେଇଯାଇଛୁ, ଦୁର୍ବଳ ହେଇଯାଇଛୁ, ଘବରେଇବାର ଦରକାର ନାହିଁ, ଆମକୁ ଆଉ ଗୋଟେ ବର୍ଷ 2022 ମସିହା ଆସୁଛି, ଆମେ ନିଜକୁ ସ୍ଥିପିତ କରିପାରିବା। ହମାରେ ପାସ୍ କୋଇ ବି ଆଶା ନାହିଁ ହୋତି ଅଗର ପୁରେ ଜବ ଦୁନିଆ ଜବ ସେ ବନି ଔର ଏଣ୍ଡ ତକ ଅଗର ଏକ ହି ଦିନ ହୋତା ତୋ କୋଇ ଆଶା ନାହିଁ ଥି। ଏଣୁ ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ ଯଦି ପରମେଶ୍ୱର ଏଇ ସମସ୍ତ ବର୍ଷ ମାସକୁ ଉଡେଇ ଦେଇକିରି ଯଦି ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ସବୁ କାଳକୁ ସେ ରଖି ଦେଇଥାନ୍ତେ ତାହେଲେ ସେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ପରେ ଆଉ ଆମମାନଙ୍କୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦିନ ନଥାନ୍ତା, ତାହେଲେ ଆମକର ଆଶା ନଥାନ୍ତା। ଫେଲ ଯୋଉ ବିଜନେସ ମେ ଫେଲ ହୋ ଗଏ, କଲେଜ ମେ ଫେଲ ହୋ ଗଏ, ୟା କିସି କ୍ୟାରିୟର ମେ ଫେଲ ହୋ ଗଏ, ତୋ ଉନକେ ପାସ କୋଇ ବି ଦୂସରା ଚାନ୍ସ ନହିଁ ହୋତା। ଏଣୁ ଯଦି ସେଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ସମୟ କାଳକୁ ବାନ୍ଧିଥାନ୍ତେ ତାହେଲେ ତାଙ୍କର ଅନୁସାରେ ଆମ ମାନଙ୍କର କାହି ପାଠପଢାର କ୍ୟାରିୟର ହେଇଥାଉ କି ବ୍ୟବସାୟ ହେଇଥାଉ କି କୌଣସି ବିଷୟରେ ଆଉ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସୁଯୋଗ ଆମମାନେ ପାଇପାରିନଥାନ୍ତୁ। ପରମେଶ୍ୱର କା ଧନ୍ୟବାଦ ହୋ କି ହମାରି ସିଚୁଏସନ ଏସି ନହିଁ ହେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଧନ୍ୟବାଦ ହଉ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଆମକୁ ଗୋଟେ ଦିନର ସମୟ କାଳରେ ବାନ୍ଧିକରି ଆମମାନଙ୍କୁ ସୁଯୋଗର ବାହାରେ ନ ରଖି ଆମମାନଙ୍କୁ ଅନେକ ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଦେଇ ଆମମାନଙ୍କୁ ସୁଯୋଗ ଦେଇଅଛନ୍ତି। କି ହମେଶା ହିଁ ମାରେ ପାସ ଏକ ନଈ ଅପରଚୁନିଟି ଏକ ନୟା ସମୟ ନୟ ସାଲ ମେ ହୋତା ହେ। ଏଥିପାଇଁ ନୂତନ ବର୍ଷର ଆଗମନ ହୁଏ ଯେ ପୁରାତନ ବର୍ଷରେ ଆମେ ଯାହା କରିପାରିନାହୁଁ ନୂତନ ବର୍ଷରେ ସୁଯୋଗ ଅଛି, ଏଇ ବର୍ଷ ଆମେ ତାକୁ କରିପାରିବା। ଔର ଅଗର ହମ ନିରାଶା ମେ ନହିଁ ରହତେ ହୈଁ ତୋ ହମ ଅଗଲେ ସାଲ ମେ ଜୋ ହମେ ଆନେ ବାଲା ବର୍ଷ ହୈ ଉସକେ ଅନ୍ଦର ହମ ଲାଭ ଲେ ସକତେ ହୈଁ, ଫାଇଦା ଲେ ସକତେ ହୈଁ, ଜୋ ଅପରଚୁନିଟି ହମେ ମିଲନେ ବାଲି ହୈ।
ଏଣୁ ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ ଧରି ନିଅନ୍ତୁ ଏଇ ବର୍ଷରେ ଯଦି ଆମେ ଯାହା ବିଷୟରେ ବିଫଳ ହେଇଯାଇଛୁ, ନୈରାଶ୍ୟରେ ଯଦି ଆମେ ନାହୁଁ, ନିରାଶରେ ନାହୁଁ, ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚୟ ଆଶା ଅଛି ଯେ ଆଉ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ଯେତେବେଳେ ଆମକୁ ନୂତନ ବର୍ଷ ଭାବରେ ଆମେ ପାଇବା, ତାହେଲେ ସେଇ ପୁରାତନ ବିଷୟକୁ ସଜାଡି ପାରିବା। ତ ଆମେ ଦେଖତେ କି ପରମେଶ୍ୱର କେ ପ୍ରବନ୍ଧ ମେ ହମେ ଏକ ହି ମୌକା ନହି ମିଲତା ବଲକି ହମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସାଲ ଔର ପ୍ରତ୍ୟେକ ମହିନା ଔର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନୋଁ ମେ ସମୟ ମିଲତେ ହୈ। ଏଣୁ ଆମମାନଙ୍କୁ କେବଳ ଗୋଟିଏ ଥର ପ୍ରଭୁ ସୁଯୋଗ ଦେବା ପାଇଁ ଏଠାରେ ସମସ୍ତ ବିଷୟକୁ କଲେ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନରେ ଦିନ ପରେ ଦିନ ଆମକୁ ସୁଯୋଗ ଦଉଛନ୍ତି, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାସ ପରେ ମାସ ସୁଯୋଗ ପ୍ରଭୁ ରଖିଛନ୍ତି, ପୁଣି ଗୋଟେ ବର୍ଷ ପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ମଧ୍ୟ ସୁଯୋଗ ପାଇଁ ରଖିଛନ୍ତି। ତ ଆମେ ଦେଖତେ କି ଯେଉଁ ବେପାରୀ ହେ ବେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମହିନେ ଆପଣ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ କରତେ ହେଁ ଔର ଫିର ସାରି ଇକଠି କରକେ ସାଲ କେ ଏଣ୍ଡ ମେ वो अपने अकाउंट्स वगैरह सब चीजों को प्रत्येक महीने में और फिर साल के एंड में पूरा उसे क्लियर करते हैं, ठीक करते हैं। बहुत सुंदर। मोर भाई और भौणी माने आम देखु जो बेपारी माने निज समस्त व्यवसाय प्रत्येक मासर से माने किसी हिसाब रखती आते मस मस कर बर्षर शेष आसी जाए बर्षर शेष से माने समस्त वर्ष सारा हिसाब को से रखी से जगह कौन करती हिसाब को आकलन करती आठ जदि क्या कि देवार अच्छी क्या कि नेबार अच्छी समस्त विषय को समाधान करने अगर बिजनेस ठीक नहीं रहा तो हमेशा ही आशा होती है कि अगला साल बढ़िया होगा। और यदि तांकर कोनसी कारण रु तांकर व्यापार रे समाने विफल हो जाई छंती ताले समाने निश्चय आशा रखंती जे आउ गुटे नूतन वर्ष रे समाने सफल हेबे। इससे भी बढ़कर परमेश्वर हमें जो मौके देता है साल के साल नहीं बल्कि महीने के बाद अगले महीने एक दिन के बाद अगले दिन हमें बहुत मौके देता है। और ठीक यदि ପରମେଶ୍ୱରୀୟ ବିଷୟକୁ ଆମେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରୁ ତାହେଲେ ପରମେଶ୍ୱର ଆମମାନଙ୍କୁ ଶାରୀରିକ ଭାବରେ ନୁହେଁ କିନ୍ତୁ ଆତ୍ମିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବର୍ଷେ ବର୍ଷ ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନୁହେଁ ଆମମାନଙ୍କୁ ବର୍ଷର ପୂର୍ବରୁ ମାସ ଦେଲେ ମାସ ପରେ ଦିନ ଦେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଦିନରେ ମଧ୍ୟ ସେ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଏଇ ସମସ୍ତ ସୁଯୋଗ ଦେଇଅଛନ୍ତି। ୟେ ସଚ ମେ ବହୁତ ହି ଅଦ୍ଭୁତ ହେ କି ପରମେଶ୍ୱର ହମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଚବିଶ ଘଣ୍ଟେ ମେ କେ ବାଦ एक नया मौका और एक नई अपॉर्चुनिटी देता है। एणु गोटे दिन जे प्रकार 24 घंटा ही थाए ताले आमे निश्चय आमे देखी पारुचु परमेश्वर प्रत्येक 24 घंटा रे अर्थात गोटे दिन रे आमन को आ गोटे दिन आनिबार अर्थ होची से मन को आ एक सुजोग दउछ। अगर हम आज इस दिन में अच्छी तरह नहीं कर पाए तो हमें अगला दिन दिया जाता है ताकि हम अच्छा कर सकें। ଏଣୁ ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ ଯଦି ଆମେ ଆଜି ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଆଜିର ଦିନରେ ଯଦି ଭଲ କାମ କରିପାରିନାହୁଁ ଆମକୁ ଦୁଃଖର ବିଷୟ ନୁହେଁ, ଆମକୁ ପାଖରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଦିନ ଅଛି ନିଜକୁ ଆମେ ଠିକ କରିପାରିବା। ଅଗର ହମ ଆଜ ଅସଫଲ ହୋ ଗଏ ହେଁ ଫେଲ ହୋ ଗଏ ହେଁ ତୋ କୋଇ ବାତ ନାହିଁ, ରାତ ହମ ଆରାମ କରେଁ ଔର ସୁବେ ହମେ ଏକ ଔର ଅପରଚୁନିଟି ଏକ ଔର ମୌକା ଦିଆ ଜାଏଗା। ଏଣୁ ଯଦି ଆଜି ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଯୋଉଟା ବିଗତ ଦିନ ଯଦି ଆମର କିଛି ବିଫଳ ହେଇଯାଇଛୁ ତାହେଲେ ଆମେ ଆରାମରେ ସୋଉ, ନୈରାଶ୍ୟରେ ନୁହେଁ ଆଶା ସହିତ ସୋଉ, କାରଣ ଆଉ ଗୋଟେ ଦିନ ଆମମାନଙ୍କୁ ଆସୁଛି ଯୋଉ ଦିନରେ ଆମେ ପୂର୍ବର ଦିନର ଅଭାବ ଗୁଡିକୁ ବା ଅଛଜଣା ବିଷୟକୁ ସଜାଡି ପାରିବା। ଯେ ଦିନ ମହିନେ ଔର ସାଲ ସଚମୁଚ ମେ ବହୁତ ହି ଅର୍ଥପୂର୍ଣ୍ଣ ହେ।
ଏଣୁ ଏଇ ପ୍ରକାର ଭାବରେ ଆମେ ବୁଝିପାରୁଛୁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଏଇ ଭୌଗୋଳିକ ବିଷୟ ଦ୍ୱାରା ଯୋଉ ଦିନ ମାସର ପରମେଶ୍ୱର ରଖିଛନ୍ତି ଏହା ଆମର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଉପକାରର ବିଷୟ ରଖିଛନ୍ତି ज्यादातर जो जीवित चीजें हैं वो दिन प्रतिदिन और बढ़ती हैं और महीना प्रति महीना बढ़ती हैं और साल प्रति साल बढ़ती हैं इस हिसाब से बढ़ती हैं समस्त नक्षत्र मालार प्रभाव रे जो माने जीवित प्राणी से माने एई मानकर प्रभाव रे दिनो को मास वर्ष को वर्ष तांकर शरीर रो एवं विभिन्न विषय रो तांकर वृद्धि साधन ही थाए और मनुष्य के जीवन पर भी इन चीजों का प्रभाव इसी तरह पड़ता है और यही समस्त नक्षत्र माला रो प्रभाव मनुष्य मानकर जीवन रे मध्य ठीक से ही प्रकार हुए तो हम देखते हैं कि यह सब जो बाहरी दिखाई देने वाली और आउटवर्ड मैटर्स हैं ये सारे यह आत्मिक जो मैटर्स हैं उसके बारे में बातें करते हैं एणु ये समस्त जहां स्वाभाविक ଚକ୍ଷୁଷରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଶାରୀରିକ ଭାବରେ ଏଇ ସମସ୍ତକୁ ଯାହା ପ୍ରଭୁ ସୃଷ୍ଟି କଲେ ତାର କିଛି ଆତ୍ମିକ ମହତ୍ତ୍ୱମାନ ବିଷୟ ପ୍ରଭୁ ରଖିଅଛନ୍ତି ପରମେଶ୍ୱର ହମାରା ସୂର୍ଯ୍ୟ ହୈ ଔର ୱେ ହମେ ରୋଶନୀ ଦେତା ହୈ ଏଣୁ ପରମେଶ୍ୱର ହିଁ ଆମର ମୂଳ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଅଟନ୍ତି ଯିଏ ଆମମାନଙ୍କୁ ପ୍ରକାଶ ପ୍ରଦାନ କରିଥାନ୍ତି ଔର ହମ ଉସ ପର ନିର୍ଭର ହୈ ଔର ହମାରି ଯୋ ଅସିସ୍ତବ ହୈ ୱେ ହମାରି ଯୋ ଗ୍ରୋଥ ହୈ वे उसी पर निर्भर है एणु एई परमेश्वर जे सूर्य तांकर प्रकाश रु आमनकर आत्मिक जीवन रो वृद्धि साधन एवं आमनकर आत्मिक जीवन रो सबु किछि तार द्वारा प्रभावित होई थाए बा सेति द्वारा स्थापित होई थाए क्योंकि जिस तरह सूर्य दिनों और सालों और वर्षों या महीनों को लाता है इसी तरह लगातार परमेश्वर हमारे सामने मौके हमें बढ़ने के लिए ग्रो करने के लिए अपॉर्चुनिटी देता है ठीक जे प्रकार सूर्य अमन को गोटे दिन दिए यदि गोटे दिन परे अमन को आउ गोटे दिन दिए पुनी मास दिए पुनी वर्ष दिए अमन को सुजोग रो सुजोग दिए ठीक सही प्रकार परमेश्वर सूर्य मध्य अमन कर जीवन पई एक विशेष सुजोग रो सद्व्यवहार पई अमन को किसी अगर हम मैटर में किसी विषय में अगर असफल हो जाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि हमें मौका नहीं मिलेगा परमेश्वर हमें मौका देगा जीत प्राप्त करने के लिए एणु संक्षेप रे मोर भाई भणी माने यदि हमर जीवन रे कोनसी विषय रे हमें विफल हो जाइछु ता पर अर्थ नहि किंतु तार अर्थ होची आ गुटे प्रभु सुजोग दउछंती हमें सजाड़ी पारिबो दिनों महीनों सालों के बदलने के अनुसार परमेश्वर हमें मौके प्रतिदिन देता है प्रति महीने और प्रति साल मौके देता है एणु ये दिन मास वर्ष अनुसार प्रत्येक समय रे प्रत्येक काल रे परमेश्वर आम मान को विशेष सुजोग दउ अछंती प्रत्येक मास प्रत्येक वर्ष रे तो इसका मतलब है कि प्रतिदिन या फिर प्रत्येक महीना या प्रत्येक साल एक नई शुरुआत है एक नया मौका है जो परमेश्वर हमें देता है एणु ए कारण रे हम जानी पारुछु प्रत्येक दिन हो किंबा मास हो किंबा वर्ष हो परमेश्वर मानको एक नूतन भावरे आउ थरे सुसंस्थापित हेबा पई सुजोग दै वचंती क्योंकि हमारे आत्मिक जीवन में हमारे आत्मिक दिन हैं आत्मिक महीने हैं और आत्मिक साल हैं एणु ठीक से प्रकार मानकर आत्मिक जीवन रे आमर मध्य आत्मिक दिन अछि आत्मिक मास अछंती आम मानकर आत्मिक वर्ष मध्य रही छंती और पुराने नियम में परमेश्वर ने इसराइलियों को हुक्म दिया कि वह पसा के पर्व को मनाएं
ଏଣୁ ପୁରାତନ ନିୟମରେ ଆମେ ଦେଖୁ ପରମେଶ୍ୱର ଇସ୍ରାଏଲ ମାନଙ୍କୁ ଆଦେଶ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ସେମାନେ ନିସ୍ତାର ପର୍ବର ବଳିଦାନକୁ ବା ନିସ୍ତାର ପର୍ବର ପର୍ବକୁ ପାଳନ କରନ୍ତୁ ମିଶ୍ର ଛୋଡ଼ା ତ ପରମେଶ୍ୱର ପସାକ ପର୍ବ ମନାତେ ରହନା ଇସକେ ବାଦ ବି ହମେଶା ହମେଶା କେ ଲିଏ ଏଣୁ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଯେତେବେଳେ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ମିଶର ପରିତ୍ୟାଗ କଲେ ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଥିଲେ କି ନିସ୍ତାର ପର୍ବର ଏଇ ପର୍ବଟିକୁ ତମେ ଏବେ ମଧ୍ୟ ପାଳନ କର ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ପାଳନ କରି ଚାଲ ବହୁତ ହି ବଡି ଶୁରୁଆତ ଆଉ ଏହା ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ବହୁତ ବଡ଼ା ବଢିଆ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ପ୍ରାରମ୍ଭ ବା ଆରମ୍ଭର ବିଷୟ ଥିଲା ପରମେଶ୍ୱର ଚାହତା ଥା କି ବେହ ଅବିବ କେ ମହିନେ କେ ବାରେ ମେ ସୋଚେ वह महीना उनके साल का या महीनों का आरंभ हो एणु परमेश्वर वाक्य अनुसार परमेश्वर इस्राएल मान को बार मास प्रथम मास जहाँ आबीब कहा जाए आबीब मास को देखे जे प्रकार से माने आबीब मास को मान्य करती उनके साल के महीनों का पहला महीना अबीब था ଆଉ ସେଇ ସମୟର ଯେତେ ଲୋକମାନଙ୍କର କାଳରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାର ମାସ ଭିତରେ ଆବିବ ମାସ ନାମକ ମାସଟି ତାଙ୍କର ପ୍ରଥମ ମାସ ଥିଲା आप इसको नोट कर सकते हैं निर्गमन की किताब 12:1-2 और आपण ताको यदि लेखाबा को चाहंती ताले आपण माने पाइबे यात्रा पुस्तक तार 12 पर्व तार एक पदरे लेखा जाए और 34:18 है 34:18 है और तापरे 34 पर्व और 18 पदरे मध्य सही प्रकार लेखा जाए तो इसराइली जो पसा का पर्व मनाते थे यह एक उनके लिए नई बिगनिंग थी नई शुरुआत थी ଏଣୁ ଇସ୍ରାଏଲ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ମିଶରରୁ ବାହାରିବା ପରେ ପରେ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ନିସ୍ତାର ପର୍ବ ନାମରେ ପର୍ବଟିକୁ ପାଳନ କରୁଥିଲେ ତାହା ତାଙ୍କର ପ୍ରାରମ୍ଭର ପର୍ବ ଥିଲା ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ପ୍ରାରମ୍ଭର କାର୍ଯ୍ୟଟି କୌଣସି ଛୋଟ ଆକାରର ନଥିଲା କିନ୍ତୁ ବହୁତ ବଡ଼ ଆକାରରେ ଥିଲା କ୍ୟୁକି ଇସ୍ ଶୁରୁଆତ କେ କାରଣ ୱେହ ଇସ୍ ଯୋଗ୍ୟ ବାନ୍ତେ ଥେ କି ପରମେଶ୍ୱର କି जो वर्शिप टेबरनेकल में तंबू में करनी है वो किस ऑर्डर में करनी है किस व्यवस्था में करनी है एणु यहा द्वारा परमेश्वर देइतबार व्यवस्था अनुसार परमेश्वर जो परवर्ती समय इस्राएल लोक मैंने जो आराधना समय तंबू रे आराधना करिवे सिंधुकर मध्य से समस्त व्यवस्था द्वारा से आग को सेवा करिवे ताकि वह उस महीने के आरंभ से आगे किस महीने में क्या करना यह एक शुरुआत थी उनके पर्वों की और यही प्रकार प्रथम मास आबिब मास रु प्रारंभिक पर्व को पालन करिबा द्वारा परवर्ती मास गुड़ी करे वर्षर शेष पर्यंत प्रत्येक मास बा मास को बा वर्षर एक केमिति भावरे पालन करिवे यह तांकर क्रम गुटे थिला किस तरह पूरे वर्ष को उन्होंने आत्मिक रीति से और आत्मिक पर्वों को किस ऑर्डर में किस व्यवस्था में रखना यह उनकी शुरुआत थी पूरे साल को आत्मिक ढंग से बनाए रखने के लिए एणु तांकर व्यवस्था अनुसार पूरा वर्ष सारा समाने एई प्रकार गोटे परे गोटे एई प्रकार पर्व मान द्वारा समाने निजर आत्मिक जीवन को केमती बनई के रखिबे परमेश्वर ताहा तांकु देई थिले इसी तरह हमने भी अपने आत्मिक नए साल को परमेश्वर के आगे बनाए रखना है आमेन एणु ठीक सही प्रकार ପୁରାତନ ଲୋକମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଦେଇଥିବାର ଅନୁସାରେ ଆମେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆମର ସମ୍ମୁଖରେ ଦେଇଥିବା ନୂତନ ବର୍ଷକୁ ଆମେ କି ପ୍ରକାର ଭାବରେ ଆରମ୍ଭ କରିବୁ ଆଉ ତାର ସେଇ ପ୍ରକାର କ୍ରମରେ ଶେଷ କରିବୁ ଏହା ହେଉଛି ଆଜିର ଚିନ୍ତାର ବିଷୟ ବର୍ଷ କେ ଅନ୍ତ ମେ ବହୁତ ସେ ସନ୍ତ ହମାରେ ବିଶ୍ୱାସୀ ଲୋକ ହେଁ ଜୋ ସିର୍ଫ
नए कैलेंडर के साल में ही प्रवेश नहीं करते, बल्कि वह नए आत्मिक शुरुआत में, बिगिनिंग में शुरुआत करते हैं। एनो ए विश्वासी मानन कर पाखरे केवल जे से माने गोटे कैलेंडर को बदली करी नुआ वर्ष रे पुरातन वर्ष को छाड़ी दांती से प्रकार नुहे, किंतु तंकर जीवन रे आउरी किछि नूतन विषय द्वारा तंकर प्रारंभ ही थाए, क्योंकि अभी नया वर्ष शुरू होने वाला है और हम ये संगतियां जो हमारी चल रही है नए वर्ष में प्रवेश करेंगी, तो यह हम सब के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कुछ करने के लिए। आमेन। एणु मोर भाई भोनी माने ए जो वर्षर शेष रे आमे एबे किछि विशेष कार्य द्वारा जो वर्षर शेष को शेष करबा को जाऊ छु एवं आ बहुत शीघ्र नूतन वर्ष को आमे आरंभ करबू, एहा द्वारा परमेश्वर आम मन को किछि सुजोग दउ छथि जा आमे पुरातन वर्ष रे करि पारिनौ नूतन वर्ष रे आरंभ करू। उनके लिए समय होगा या मौका होगा कि वह सिर्फ कैलेंडर के साल में ही प्रवेश ना करें, बल्कि वह एक नए आत्मिक शुरुआत में प्रवेश करें। एनो मोर परामर्श जे केवल गोटे कैलेंडर को चेंज करी करी वर्षर संख्या रे प्रवेश न करी करी आत्मिक लोक माने निजर जीवन रो कार्यकलाप द्वारा नूतन वर्ष रे किछि नूतन विषय को आउ थरे स्थापित करबा पई नूतन वर्ष रे प्रवेश करंतु। इसीलिए हमारे जो विश्वासी भाई बहन हैं, सच्चे विश्वासी, वह साल के अंत में और नए साल की शुरुआत में वह परमेश्वर के आगे जाते हैं और अपनी कंडीशन को उसके आगे रखते हैं। एथिपई हमारा आत्मिक भाई भौणी माने प्रत्येक वर्ष रो शेषरे समाने निजो को परमेश्वर को पाख को नियंती आउ समाने परमेश्वर को तरे प्रार्थना द्वारा निजर प्रत्येक पुरातन समय रो अवस्था को सुधरीकरी नूतन वर्ष रे जे प्रकार आहुरी तांकर किछि संभाव्य उत्तम विषय आसी पारे समाने जतनवान ही जानती। तो पिछले साल के बारे में वे पूरी तरह अपनी सोच विचार करते हैं, कंडीशन को देखते हैं, परमेश्वर के आगे रखते हैं, यो साल बीत गया उसके बारे में। एनो आत्मिक लोक माने वर्षर शेषरे समाने पुरातन वर्षर समस्त विषय को आलोचना करंती, ध्यान करंती एवं बुझिबा पई चेष्टा करंती जे तांकर जीवन रे कौ विषय रे समाने विफल हिछंती आ नूतन वर्षर ताकु संशोधन करी स्थापित करबा पई और परमेश्वर के सामने सभी चीजें ठीक करते हैं, सेट करते हैं और नई आत्मिक यो शुरुआत में प्रवेश करते हैं। आउ सही प्रकार चिंता बा ए प्रकार विषय विचारधारा करी समाने नुआ वर्ष रे समाने प्रवेश करंती आउ ता द्वारा समान को आत्मिक जीवन पई समाने चिंतित होइकरी ए प्रकार कार्य करंती। जिस तरह बिजनेसमैन साल के अंत में अपने अकाउंट सब चीजों को अंत में सेट करते हैं, इसी तरह हमें भी अपना जो आत्मिक अकाउंट है, आत्मिक लेखा है, परमेश्वर के सामने पूरी तरह क्लियर करना है। एणु जे प्रकार जने व्यवसायी वर्षर शेषरे निजर प्रत्येक अकाउंट को से तार हिसाब पत्र करे आउ तार द्वारा निजर बिजनेस को से सठिकता रे आनिबा पई नूतन वर्ष रे चेष्टा करे, आत्मिक जे आमे माने मध्य निजर आत्मिक जीवन रो अकाउंट को ए वर्षर शेषरे आकलन करू आउ देखु आमर को जिनस रे उणा अछि ताकु नुआ वर्ष रे ठीक करिबा। अगर हम अपने बैलेंस को सिर्फ बाहरी तौर पर
ठीक करते हैं और अंदरूनी तौर पर नहीं करते हैं, तो हम फिर कैलेंडर के नए साल में प्रवेश करेंगे। आओ यदि हमारो प्रत्येक वर्ष जे प्रकार जाकु बैलेंस बोली कहा जाए अर्थात लास्ट जहाँ हिसाब रो आकलन को यदि हमें केवल बाहर रूप को हमें ठीक करिबा आउ भीतर विषय वस्तु को यदि भूली जिबा ताले हमें कैलेंडर बदली करुथवार लोक मान को परी हेबा। तो कैलेंडर के साल में हम चले गए, लेकिन आत्मिक यो नया आत्मिक यो हमारा साल है उसमें हम नहीं गए। फिर ताले हमें केवल कैलेंडर को बदली करिबार गुटे वर्ष रे आमे चली जाई ओछु, किंतु आत्मिक विषय को बदली करिबारे अमर नुआ वर्ष आसी नहीं। और मैं आशा करता हूं कि प्रत्येक विश्वासी इस साल इन सभाओं के द्वारा पूरी तरह अपना प्रॉपर स्पिरिचुअल कंक्लूजन जो है पूरी तरह आत्मिक निष्कर्ष निकालेगा, पिछले साल में क्या किया और आगे नई बिगिनिंग जो आत्मिक है किस तरह करनी है। आमेन। एणु मु आशा करे जो प्रत्येक आत्मिक विश्वासी माने से माने ठीक तांकर निजर आत्मिक जीवन रो जो व्यवसाय रो आकलन करिवे वर्षर ए शेष रे, आउ से माने देखिवे जहां तांकर जीवन रे घटी कमी रही अछि ताकु नूतन वर्ष रे सुसंस्थापित करी ठीक करिवे। यही हमने निष्कर्ष जो बाहरी तौर पर है हमारी पढ़ाई लिखाई हमारा कैरियर हमारे घरेलू जो चीजें हैं इसी का ही कंक्लूजन नहीं निकालना है। केवल जे हमर बाहरी को विषय होई पारे सेटा पाठो पढ़ीबा ही पारे ता व्यवसाय ही पारे अन्य किछि विषय को केवल जे ठीक करिवार पई एटा मु कहू नहीं, किंतु आत्मिक लोकमान को आत्मिक मनामान को कहू अछि आत्मिक भावरे निजर प्रत्येक अकाउंट्स को विवेचना करी ठीक करिवार समय उचि वर्षर शेष। परंतु इससे भी बढ़कर हमें जो आत्मिक वस्तुएं हैं आत्मिक चीजें हैं उनके कंक्लूजन पर निष्कर्ष पर आना है। एनो आज वर्तमान हम मन को आत्मिक विषय मानर शेष निष्कर्ष को पहुंचीबार अछि जो जगह आम बहुत चिंताग्रस्त हो निज विषय आम ध्यान करिबार दरकार वर्षर शेष रे। सो वर्ष के अंत में हमें जरूरत है कि हम परमेश्वर के आगे आए और वर्षर शेष रे आम मानक आज प्रयोजन अच्छी समस्ते आसंतु आम प्रभु को निकट को जीवा और हमारी आत्मिक दशा से संबंधित जो हमारा अकाउंट्स है उस सब को ठीक कर लें। एणु आमर आत्मिक जीवन रो प्रत्येक मासर जहां आम गति करी सारी अच्छु तार अकाउंट्स को तार हिसाब को आम एठी आकलन करी देखिबा। तो हमें जरूरत है परमेश्वर के आगे आकर सोचने की कि हमने अपना पुराना समय किस तरह बिताया है, किन चीजों में हम फेल हो गए और कौन सी चीजें हैं जिसमें हमने जीत प्राप्त की है। एणु आज अमन को यह मध्य आलोचना करिबार अछि निजर मन भितरे जे ई वर्ष सारा आत्मिक विषय रो प्रत्येक कार्य रे आमे को जगह रे विफल हिचू को जगह रे आमे काम करि पारि न हो को जगह रे आमर अवस्था शोचनीय अछि ताकु आमे ठीक करिबा पई ई वर्षर शेष रे यत्नवान हो। हमें जरूरत है सोचने की हमारे जीवन के वो कौन सी एरियाज हैं, जीवन की कौन सी वो जगह हैं यहाँ हमने परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन किया है या हमने उसकी मर्जी को अपने जीवन में रिजेक्ट किया है। आज वर्तमान ये वर्षर शेष रे खोजिबार समय निजो को
ଚିନ୍ତା କରି ନିଜର ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଦରକାର ଆମର ନିଜର ଆତ୍ମିକ ଜୀବନର ହିସାବକୁ ଦେଖୁ କୋଉ ଜାଗାରେ ଆମେ ପଡି ଯାଇଛୁ କୋଉ ଜାଗାରେ ଆମେ ଅଭାବୀ ହେଇଛୁ କୋଉ ଜାଗାରେ ଆମେ ବିଫଳ ହେଇଛୁ ଆଉ ତାକୁ କି ପ୍ରକାର ଭାବରେ ନୂଆ ବର୍ଷରେ ଆମେ ସଠିକ କରିପାରିବୁ ଚିନ୍ତାର ବିଷୟ ବର୍ଷର ଶେଷରେ ତ ଆମେ ଜରୁରତ ହେଲେ ଆତ୍ମିକ ଦଶାକୁ ପରମେଶ୍ୱର କେ ଆଗେ ଲାଏ ପ୍ରୟୋଜନ ରହିଛି ଆମ ନିଜର ଆତ୍ମିକ ଦଶାକୁ ଏଇ ବର୍ଷର ଶେଷରେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଖରେ ଆଣିବା ताकि हम अपने अकाउंट्स को पूरी तरह परमेश्वर के आगे क्लियर कर सके ताकि एक ठीक नई शुरुआत हो सके हम निजर अकाउंट्स को ठीक करबा पे हमर हिसाब पत्र को आत्मिक हिसाब पत्र आत्मिक जीवन रो एमिति भाबरे ठीक करबा पे हमें आज जत्नवान हबा जे परि परवर्ती वर्ष रे हमर समस्त अकाउंट्स ठीक हे परि क्योंकि यो पुराना है उस सब को हमने दफन कर देना है खत्म करना है यो गलत है ଏଣୁ ପୁରାତନ ବର୍ଷର ଯେତେ ଯଦି ଯାହା ଗଡବଡି ହିସାବ ଅଛି ତାକୁ ସମସ୍ତକୁ ଆମେ କବର ଦେଇଦବା ବା ପୋତି ଦବା କ୍ୟୁକି ଏକ ଦିନ କା ଖତମ ହୋନା ଔର ଏକ ନୟ ଦିନ କା ଶୁରୁ ହୋନା ଏକ ତରେ ମୃତ୍ୟୁ ଔର ପୁନରୁତ୍ଥାନ କି ତରେ ହେ ଆମେନ ଏଣୁ ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଦିନର ଶେଷ ହେବା ଆଉ ଗୋଟେ ଦିନର ଆସିବା ଏହା ଠିକ ଗୋଟିଏ ଦିନ ମରିଯିବା ଆଉ ଗୋଟିଏ ଦିନ ଉତ୍ଥାପିତ ହେବା ପୁନରୁତ୍ଥାପିତ ଉତ୍ଥିତ ହେବା ର ବରାବର ଅଟେ ଇସି ତରେ ଏକ ମହିନେ କା ସମାପ୍ତ ହୋନା ୟା ଏକ ସାଲ କା ଖତମ ହୋ ଜାନା ଔର ଏକ ନୟ ସାଲ କା ଶୁରୁ ହୋନା ମୃତ୍ୟୁ ଔର ପୁନରୁତ୍ଥାନ କି ତରେ ହେ ଠିକ ସେହି ପ୍ରକାର ମାସର ସହିତ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ମାସ ଶେଷ ହେଇଯିବା ଅର୍ଥାତ ହଉଛି ସେ ମାସଟି ମରିଗଲା ଆଉ ଗୋଟେ ମାସ ଆରମ୍ଭ ହେବା ତାହା ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦ୍ଭାବନ ହେଲା ଅର୍ଥାତ ନୂଆ ମାସ ଆସିଲା समय महीनों और सालों का खत्म हो जाना एक और नए का शुरू हो जाना मृत्यु और जीवन की तरह है ठीक से प्रकार गुटे समय रो शेष ही जीवा आ गुटे समय रो से वर्ष नाम रे थाऊ मास नाम रे थाऊ यदि आउ थरे आरंभ होची ताले नुआ जीवन आमर आरंभ हवा परी अटे हमारे जीवन की जो आत्मिक यात्रा है यह भी एक लगातार एक्सपीरियंस है मृत्यु और जीवन का आम मान कर जीवन रो मध्य जो आत्मिक यात्रा अछि एहार मध्य सब बेले जानिबे एहार सहित मध्य किछि संबंध रही अछि आगो को एक चीज का शुरू होना और एक चीज का खत्म होना हमेशा होता है एक चीज का खात्मा और दूसरी चीज का शुरू होना कौन सी भी विषय रो शेष हबा ଆଉ କୌଣସି ବି ବିଷୟର ଆରମ୍ଭ ହେବାର ପଛରେ ଏତିକି ମାତ୍ର ବିଷୟ ଯେ ତାର ଶେଷ ହେଇଯାଇଛି ଆଉ ଗୋଟେ ବିଷୟ ନୂଆ ବିଷୟ ଆରମ୍ଭ ହେଇଯାଇଛି ଏ ଶୁରୁଆତ ଔର ଆରମ୍ଭ ଯୋ ହେ ଇସକୋ ହମ ଦେଖ ସକତେ ହେ ଫିଲିପିଓ କି କିତାବ 3 ଅଧ୍ୟାୟ କି 13 ଆୟତ ମେ ପାଲୁସ ନେ ଇସ ତରେ କହା ହେ ଆଉ ଯେ ପ୍ରକାର ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ବାବଦରେ ଯଦି ଆମେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରିବା ଯୋଉଠାରେ ଆମର ଜିନିଷ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ ତାକୁ ପାଉଲଙ୍କର ଚିତାଉ ଫିଲିପିଓ ମଣ୍ଡଳୀର ପତ୍ରରେ ତାକୁ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା ଫିଲିପିଓ 3:13 ଆଉ ତିନି ପର୍ବ ତାର ଯଦି 13 ପଦକୁ ଆମେ ପଢିବା ତାହେଲେ ସେଠି ଆମେ ତାକୁ ପାଇପାରିବା ଔର ଏହା ଲିଖା ହେ ଆଉ ଏଠାରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଆଗେ କି ଉସନେ କହା କି यो बातें पीछे रह गई हैं उनको भूल कर आगे की बातों की ओर बढ़ता हुआ वह कह रहा कि मैं 13 पूरी पढ़ लेते हैं
हे भाइयों, मेरी भावना यह नहीं कि मैं पकड़ चुका हूं, परंतु केवल यह एक काम करता हूं कि जो बातें पीछे रह गई हैं उनको भूलकर आगे की बातों की ओर बढ़ता हुआ निशाने की ओर दौड़ा चला जाता हूं। पावल एठेरे कहउछंती 13 पदरे मु ए पर्यंत एहा धरी रही अछि बोली बने करू नाही, किंतु गोटे विषय को मु करू अछि, विगत विषय सब पश्चात विषय सब मनरु दूर करी सम्मुखरे थिबा विषय गुडी को प्रति दृष्टि रखी ख्रीष्ट जीशुंक ठारे परमेश्वरंकर स्वर्गीय आह्वान रो पण पाइबा निमन्ते प्राण पण करी लक्ष्य स्थल को दौड़ू अछि। तो वो कह रहा है कि यो बातें पीछे रह गई हैं, बीत गई हैं, उन सब को मैं भुलाता जा रहा हूं। पाउल कहउछंती पाश्चात्य विषय जहां बीती जाई अछि से सही वर्षर शेषे सब दफने देले अर्थात पोती देले आउ ताकू नुआ वर्षर मने रखिबार विषय को से आम मन को कहुनांती और उन चीजों को बुलाकर आगे की ओर निशाने की ओर बढ़ता जा रहा हूं। आउ से कहउछंती पुरातन विषय भितरे जहां भी अछि सब हिसाब को पछरे आमे पुती दऊ आगो को एक नूतन स्वभाव रे आगो को लक्ष्य करी चालू। जो कह रहा है कि पीछे जो रह गई बातें उनको बुला रहा हूं, यह बात है जो समाप्त हो गई चीजें, एंड हो गई, खत्म हो गई हैं। एणु पश्चात विषय कहिबार अर्थ जोटा शेष हो गई छी जहां राव एठी से पाउलो कहउछंती ताकु सबु को दूर कर दबा विषय आगे की बातों की ओर बढ़ता जा रहा हूं। इसका मतलब है कि वह न्यू बिगिनिंग है, नई शुरुआत कर रहा है। और जे प्रकार आगो को आगर विषय बासरे से कहउछंती ताले तार अर्थ होउची आमे गुटे नूतन आरंभ करबा को जाउचू नूतन प्रकार। तो नए साल के शुरू में हमें यह समझना है कि पुराना साल जो है पीछे रह गया है। एणु नुआ वर्ष आसीबा पूर्वरु बा नुआ वर्ष आसीबा परे आमन को जानिबा दरकार नुआ वर्षर अर्थ होउची पुरातन वर्ष पछे छाड़ी दी छु हमें। नया साल नई शुरुआत अब हमारे आगे है। एणु नूतन वर्ष जहां हमर नूतन वर्षर आरंभ तहा हमर नूतन वर्षर आरंभ अटे। पुरानी सब बातें बीत गई हैं, वह सब अब नई हैं, हमें नई होनी चाहिए हमारे जीवन में। एणु यदि हम जीवन रे नुआ वर्ष आइछि एणु मोर भाई भोनी माने ताले पुरातन जहां पश्चात्य विषय जहां शेष हो जाइछि ताकू पछै दबा दरकार। परमेश्वर के उस रोशनी के रोशनी में हमारी जो पहली कमजोरियां थी, गलतियां हैं, असफलताएं हैं, उन सब का अंत हो जाना चाहिए, समाप्त हो जानी चाहिए। एणु आज वाक्य अनुसार परमेश्वर आलोक यदि आम देखी पारुचु जे पुरातन विषय किसी विफलतार जीवन परमेश्वर आलोक अनुसार देखी पारुचु जे आमर जीवन रे किसी एक प्रकार अभावीय विषय रही आत्मिक भाव रे ताले ताकू आमे नूतन वर्ष रे संशोधन करू। और आत्मिक शुरुआत में नई शुरुआत में हमें उन उन किसी भी चीजों को अपने साथ आगे नहीं लेकर आना है। एणु एठी पुरातन विषय जहां किसी आमर आकलन रे बा आमर बैलेंस रे आमे देखुचु जहां आम पाई उपयुक्त नथिला किंतु करिचु नूतन वर्ष रे ताकू न दोहराऊ। नए वर्ष के साथ हम एक नई शुरुआत कर सकते हैं। नुआ वर्ष रे आमे एक नूतन भाव रे किसी आरंभ करू, एक बढ़िया शुरुआत कर सकते हैं, हमें एक उत्तम भाव रे ताकू आरंभ करू
एक ऐसी शुरुआत जो पुनरुत्थान की शुरुआत है आउ ए नूतन वर्षर अर्थात ए प्रकार मु बुझेली पुरातन चली गला मरी गला नूतन आसिला पुनरुत्थित आसिला एणु ए पुनरुत्थान रो वर्ष रे सब नुवा करबा दिनों का बदलना महीनों का बदलना और सालों का बदलना यह हो कि हम परमेश्वर की उस महान रोशनी के साथ एनकाउंटर कर रहे हैं ध्यान देबे दिन रो गोटे गोटे दिन परी चली जीबा मास चली जीबा वर्ष वर्ष बीती जीबा एहा द्वारा आमे ए प्रकार खामोखियाली न हो जाऊ परमेश्वरंकर जो महान विषय आमो पई रहीची ताकू आमे पछरे पकई न दऊ और एक तरह मृत्यु और पुनरुत्थान को एक्सपीरियंस कर रहे हैं आमे एई गोटे वर्ष शेष हबा जहा मृत्यु रो समान आ गोटे वर्ष आरंभ हबा ताहा पुनरुत्थान रो नुआ जीवन समान ए दीटा आमो सामना रे अछि जरूरत है हमें परमेश्वर के साथ में मुलाकात करने की और एक चीज की समाप्ति करने की और एक नई शुरुआत करने की एणु आज प्रयोजन रही छि हमर दरकार अछि पुरातन समय रो पुरातन वर्ष रो जते पुरातन विषय को सब को आमे पछरे पकई दे नूतन वर्ष रो नूतन जीवन पई आमे आगो को बढ़ी चालू क्योंकि हम पुराने जीवन में क्या थे क्या हमारे थे किस तरह का था वो ठीक है लेकिन परमेश्वर वर्तमान को देखता है हमेशा एणु पुरातन विषय को आपण माने भूली जानतु बा सही प्रकार तक दफे दफने दियंतु पति दियंतु कारण पुरातन वर्ष रे जहां भी किछि अमर हेय छि परमेश्वर चाहती आगामी विषय को ठीक करू तो हमने क्या करना है जो भी गलत है जो बुरा है जो हमारी गलतियां हैं वह सब खत्म करना है टर्मिनेट करना है जब वो खत्म हो जाएंगी तभी तो न्यू बिगिनिंग होगी नई शुरुआत होगी नया साल होगा एणु पुरातन विषय अर्थ जितने वर्ष शेष कराई भी मानी समस्त पुरातन स्वभाव प्रत्येक आत्मिक असदाचरण जहां आम जीवन रे ही जाई छी ताकु समस्त को भूली जाई करी दूरेई दियंतु नूतन रे एक नूतन शुरुआत आमर जीवन रे हो आमेन आमेन तो परमेश्वर का ये महान प्रबंध और इंतजाम देखिए कि परमेश्वर ने दिनों महीनों सालों को इस तरह बनाया है एणु अपन देखंतु परमेश्वर कर आमो पई की प्रकार सुव्यवस्थित प्रबंध मान प्रभु सुजोग दबा पाई ये परमेश्वर सृष्टि पाई हमें बहुत आनंदित हो ताकि हमें प्रतिदिन मौका मिले ताकि अगर आज फेल हो गए तो कल कुछ कर सके एणु आम मन को प्रत्येक दिन प्रभु सुजोग दौंती दिन भाव में जदि गोटे दिन में विफल हो गलु नेक्स्ट परवर्ती दिन में निजी ठीक करू तो भाई ब्रानहम ने भी कहा कि ये नया वर्ष कैलेंडर चेंज करना नहीं है एणु भाई ब्रनम आमर अंतिम दूत मध्य ए प्रकार कहंती जे नुआ वर्षर अर्थ नुहे केवल कैलेंडर को बदली कर दबा और वो तो एक और कैलेंडर लगा दिया नया उससे हम पर क्या असर पड़ा कोई नहीं एणु आमर घर रे कांथ रे गुडे नुआ कैलेंडर टांगी दबा द्वारा आमर जीवन रे कौन पर नुआ जीवन आसिला हमें एक गहरी और बड़ी ही ध्यान से अपने जीवन पर झाती मारने की ध्यान लगाने की जरूरत है एणु नुआ वर्ष रो अर्थ होची अमर आत्मिक जीवन रो अवस्था को आमे लक्ष्य करू जे अमर ई नुआ वर्ष रे अमर जीवन की प्रकार हबा को जाउची और यह एक समय है कि हम पूरा अपना लेखा जोखा परमेश्वर के साथ सेट करें एणु आमे एई नूतन वर्ष रो प्रारंभ रे
আমি নিজৰ প্ৰত্যেক আত্মিক জীৱৰ হিচাপ পত্ৰক আমি ঠিক ঠাক কৰিব আচন্তু আৰু যি স্থানে পৰমেশ্বৰে সময় আৰু চালো আৰু মহিনো বনায় হে যি প্ৰকাৰ পৰমেশ্বৰ সৃষ্টিৰ নিয়ম দ্বাৰা দিন মাস বৰ্ষ এই সমস্ত বিষয় সৃষ্টি কৰি অতি বনাই और फिर उसने कहा कि धरती पर प्रत्येक जो प्रयोजन है उसके लिए समय ठहराए हुए हैं और यही प्रकार पृथ्वी रे प्रत्येक जीवित प्राणी मान को पई वा प्रत्येक विषय पई परमेश्वर को समय नाम रे विषय वस्तु को स्थापित करियो छंती देखिए परमेश्वर महान एक प्रबंध के द्वारा काम करता है अनु देखो तो परमेश्वर समस्त विषय को निजर एक विशेष प्रबंध द्वारा से कार्यरत रे अटंती और उसके सभी चीजों में के लिए एक महान अरेंजमेंट है और तंकर समस्त विषय पर एक महान प्रबंधकर्ता भाव से काम करुछंत और जो हमारा यह समय है जिस युग में जिस समय में हम आ चुके हैं और जेते बेले हमें देखो हमें अभी जो युग रे जो काल रे जो समय रे हमें अभी पहुंची छु और इस आगे वर्षों में हम जो नया वर्ष आ रहा है हम मसीह यीशु की बहुत ही ज्यादा आमद के नजदीक आ रहे हैं एणु आप देखो जिते बड़े आउ गोटे वर्ष आम आरंभ करू जहाँ 2022 आप कही पारती कौन अटे प्रभुंकर जीशुंकर आगमन आहरी निकट को आम आसी जाऊ तो देखिए उसने समय ऋतुओं और सब चीजों को समय के हिसाब से ठहराया हुआ है एणु देखो परमेश्वर जिते बड़े सृष्टि प्रबंध भितर दिन मास वर्ष भाव प्रत्येक ऋतु को से निजर आकलन भीतर रखी अच्छा नियम भीतर रखी अच्छा और उसके हमारे रैप्चर में जाने के लिए कोई दिन है कोई समय है कोई साल है और ठीक से ही प्रकार आमे मन को ऊपर को उठाई नहीं बार पर्व रे जाकु रैप्चर कुआ जाए तार पाई मध्य दिन मास किछि बा वर्षर विषय निश्चय भीतर रही अछि और हम जानते हैं कि वह समय ज्यादा दूर नहीं है निकट आ गया है समय वह आउ से रैप्चर बोली कि जो विषय जोटा उठे नबार पर्वती समय थी आउ बेसी दिन नु है या हमें जानू अति निकट रे अटे और क्योंकि परमेश्वर ने इस समय के लिए इस युग के लिए हमें आज का वचन दिया है एणु आमे माने आ जानिबा दरकार जे आमे जो समय रे रहउचु एई समय रे एई रैप्चर उद्देश्य रे मन को एक विशेष प्रकार रो वाक्य रो प्रदान करा जाइयो छि देखिए परमेश्वर जो है वह जो काम करता है वह समय को बांट कर काम करता है देखो तो परमेश्वर जो काम करू छथि बा करंती ता से समय को निज निज भाग रे भाग करी काम करी छथि आमेन तो मैं एक आयत पढ़ना चाहता हूं एडे गुडे पवित्र अंश रु मो पढ़िबा को चाहे वह है दूसरा तिमोथियस 2:15 द्वितीय तिमोथी तार 2 आउ 15 पद अर्थात शेष पद ए सॉरी क्षमा करिवे द्वितीय तिमोथी तार 2 तार 15 पद क्षमा करिवे मु शेष पद कहितली तो यहां लिखा है अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित होने ना पाए और जो सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाता हो आमेन ओडिया रे प्रकार लेखा जाए द्वितीय तिमोथी 2 तार 15 पद रे सत्य वाक्य यथार्थ रूपे व्यवहार करी जो कार्यकारी रो लज्जा बोध करिबा आवश्यक नुहे ताहारो परी परमेश्वर को निकट रे आपणा को
परीक्षा सिद्ध देखाइबा को जत्न करो। देखिए हमने कहा कि जब नई एक बिगिनिंग है तो हमें एक उसको स्पिरिचुअल जियर बनाना है, आत्मिक वर्ष बनाना है अपने लिए। एणु जे प्रकार मु कहली मोर भाई और भोनी माने जे हमको जे नुआ वर्ष रे आमो निजो पई एक आत्मिक वर्ष गढ़ीबा पई हमें प्रस्तुत हो। तो मैं बस अभी समाप्त करने वाला हूँ, थोड़ी सी बात हम करेंगे। एणु मु एबे समाप्त करबा को जाउची और किछि समय मु आपन मन पर नेबी और कहिबी। तो ये जो दूसरा तिमोथियस 2:15 है वहां लिखा है कि यो परमेश्वर का ग्रहण योग्य है, जिसको परमेश्वर प्रवान करता है, ग्रहण योग्य दास है, उसके को काम के लिए कहा गया है। देखो तो एडी जे प्रकार पाउलो तंकरो 2:15 कहंती एडा परमेश्वरंकर ग्रहण योग्य विषय जा कि से एठरे उल्लेख करू छंती। और उसे कहा गया है कि राइटली डिवाइडिंग द वर्ड ऑफ ट्रुथ, सच्चाई। हाँ ठीक है, बोली सच्चाई के वचन को ठीक ठीक बांटो, डिवाइड होता है बांटना। एणु एठे लिखा जाए सत्य और वाक्य को यथार्थ रूपे व्यवहार करो, व्यवहार करिवार अर्थात निज निज सीख भागरे ताको इंग्लिश लिखा जाए विभाजन करिबा, डिवाइडिंग करिबा। तो डिवाइड करना इसको बांटना है, ताको ए परमेश्वरंकर ए वाक्य को समय काल अनुसार ठीक भाबरे विभाजन करिबा को छि। और देखिए परमेश्वर ने दिनों समय ऋतुओं को ठहराया है। एणु परमेश्वर अपन देखंतु परमेश्वर एथि पई दिन मास बा वर्ष ए प्रकार ऋतु रो से व्यवस्था को रखी छन। और समय और ऋतु मतलब कि जो समय है उसके हिसाब से परमेश्वर ने अपना वचन बांट कर दिया है। एणु ए जो दिन अनुसारे वर्ष अनुसारे बा मास अनुसारे परमेश्वर ताकर वाक्य को बद्ध विभाजन करियो छन। ये यहाँ लिखा है कि डिवाइडिंग द वर्ड ऑफ ट्रूथ, सच्चाई के वचन को बांटना, इसका मतलब है अलग अलग लोगों को वचन देना। या ब्यूटीफुल, एड देखो तू इंग्लिश रे लिखा जाए डिवाइडिंग द वर्ड ऑफ ट्रूथ, अर्थात सत्य और वाक्य को विभाजन करिबा और ठीक ठीक विभाजन करिबा, तार अर्थ परमेश्वर तांकर विभिन्न वर्गर लोगों को एक प्रकार विभाजन करि दे छंती। और जब हम पढ़ते हैं पालूस के बारे में, कोलोसियों की किताब 1:25 पढ़ेंगे हम, कोलोसियों 1:25। और यदि पाउलंकर आउ गोटे लेखा को हमें पढ़ीबा जोटा कोलोसियो तार 1 और तार 25 पद रे जोटे पाउलो ए प्रकार उल्लेख करंती। और वहां 1:25 में लिखा है कि इंग्लिश में अगर हम पढ़ेंगे और भी बढ़िया है। हाँ, और ये प्रकार कलश लिखा जाए जाकू यदि हमें इंग्रजी भाषा रे पढ़ीबा ताले एठे ये प्रकार उत्तम हबो। तो वहां पालूस ने कहा कि परमेश्वर ने आई एम मेड मिनिस्टर, मुझे सेवक बनाया। देखो तू पाउलो कोचन दे इंग्रजी भाषा अनुसार जो कारण रु मते परमेश्वर एक सेवक पद नियुक्त कले, भंडरिया घर जोटा उड़िया रे लिखा जाए, लिखा है कि जिसका मैं परमेश्वर के उस प्रबंध के अनुसार सेवक बना। और जो टकु लिखा जाए पाउलो पूछंती जरा परमेश्वर को प्रबंध अनुसार ये सेवक पद दियो छंती, उस प्रबंध के अनुसार सेवक बना जो तुम्हारे लिए मुझे सौंपा गया। और सही परमेश्वर को प्रबंध अनुसार मते सेवक पद दिया जाई छी, ताकि मैं
यस हाँ बोलिए, ताकि मैं परमेश्वर के वचन को पूरा पूरा प्रचार करूं। तार उद्देश्य रे काईकी को सेवक पद मिलला जे परमेश्वर करो प्रत्येक परमेश्वर करो वाक्य को मु संपूर्ण करी पारे। तो अब हम इंग्लिश में देखते हैं, वहां लिखा कि वेयर ऑफ आई एम मेड ए मिनिस्टर, मुझे सेवक बनाया गया अकॉर्डिंग टू द डिस्पेंसेशन ऑफ गॉड, परमेश्वर के युग समय प्रबंध के अनुसार। एड देखो तो इंग्लिश लिखा जाए पाउलो निज बाबद रे कहंती जे एही कारण रु मते एक सेवक पद प्रभु देले जहां की परमेश्वरंकर विधान रो व्यवस्था अनुसारे। उसने कहा कि अकॉर्डिंग टू द डिस्पेंसेशन ऑफ गॉड, परमेश्वर के प्रबंध के अनुसार मुझे सेवक बनाया गया। एणु सी कहती मत जो अर्थात पाउल को जो सेवक पद देले परमेश्वर डिस्पेंसेशन अनुसार अर्थात परमेश्वर धार्मिक व्यवस्थार जुगर अनुसार सेवक पद मिलता। तो वेबस्टर ने कहा है कि जो डिस्पेंसेशन होता है, डिस्पेंस होता है, इसका मतलब है गिव टू डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल, अलग अलग लोगों को बांटना देना। एणु वेबस्टर नामक व्यक्ति जे कि डिक्शनरी लेखंती से तांकर डिक्शनरी रे ए प्रकार भाषागत विद्या रे लेखंती जे डिस्पेंस जो शब्दटी तार अर्थ भिन्न भिन्न श्रेणी रो लोकंकु भिन्न भिन्न भावरे विभक्त करा जाय। तो पौलुस कह रहा कि परमेश्वर के प्रबंध के अनुसार मुझे सेवक बनाया गया है। एणु पौलो कहउछंती जे परमेश्वरंकर डिस्पेंसेशन अनुसार अर्थात धर्म विधान अनुसार मते या सेवक पद दिया जाए। तो क्या प्रबंध है? प्रबंध यह है कि वचन को ठीक ठीक बांटना। और तांकर प्रबंध कौन थिला? तांकर व्यवस्थार विषय कौटा दी थिले पाउलों को कि परमेश्वर कर वाक्य को ठीक ठीक भावरे प्रचार करे। ठीक वचन कैसे बांटा जाता है और उपयुक्त भावरे परमेश्वर के वाक्य को की प्रकार विभक्त करा जी, यह प्रबंध या डिस्पेंसेशन के हिसाब से वचन को कैसे बांटना है और यही जो प्रबंध जाकू डिस्पेंसेशन को हा जाउची ताकू की प्रकार भावरे परमेश्वर को वाक्य को विभाजन कर। ठीक किस्म के लोगों को उनकी ऋतु के सीजन के हिसाब से वचन देना, यह है ठीक बांटना। एणु एटे ठीक भावरे जोटा आपण देखंतु जे प्रकार जदि ठीक प्रकार रो लोक को अर्थात एकदम ठीक भावरे जो लोक माने अछंती तांकर परमेश्वर तांकर वाक्य रो विधान को सेई प्रकार भावरे लोकन को से प्रदान करंती। मतलब पौलुस कह रहा है डिस्पेंसेशन है इज राइटली डिवाइडिंग द वर्ड फॉर द राइट ग्रुप ऑफ पीपल फॉर देयर सीजन। देखंतु एथिपेंट लेखा जाए जे परमेश्वर करो जो प्रकृत रे जो ठीक लोक माने तांकु से उपयुक्त भावरे परमेश्वर कर वाक्य को से प्रदान करी थांती। तो परमेश्वर हमेशा वचन को बांटने के लिए डिस्पेंसेशन बनाता है, प्रबंध बनाता है। एणु परमेश्वर निजर उत्तम वाक्य को उत्तम लोक मानकर पाई किसी विशेष विधान द्वारा से वही प्रकार भागो भागो विभाजन करी थांती। तो हम जिस समय में रह रहे हैं, एणु आमे माने जो कालो बाजू करे समय रे रहउछु इस युग में इस डिस्पेंसेशन में आ एई काल रे बा एज परमेश्वरंकर व्यवस्था रो विधान डिस्पेंसेशन रो काल रे हमें ठीक लोगों को ठीक ऋतु के अनुसार ठीक वचन बांटा गया है। आमे माने ठीक लोक मानन को ध्यान देबे
ଉପଯୁକ୍ତ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଉପଯୁକ୍ତ ଭାବରେ ବାକ୍ୟର ବିଧାନ ଅନୁସାରେ ବିଭାଜନ ଅନୁସାରେ ଦିଆଯାଇଅଛି। ପ୍ରେଜ୍ ଦ ଲର୍ଡ। ଏକ ସେବକା ଆଇ ଉସନେ ରାଇଟଲି ଡିଭାଇଡ କିଆ ହୈ ଟ୍ରୁଥ କୋ। ଏଣୁ ଏଠି ଲେଖାଯାଏ ଯୋଉ ପରମେଶ୍ୱର ଯୋଉ ବାକ୍ୟର ସେବକ ପଦ ଦେଲେ ତାହା ରାଇଟଲି ଅର୍ଥାତ ଉତ୍ତମ ଠିକ ଭାବରେ ତାକୁ ବିଭାଜନ କରି ଦିଆଯାଇଅଛି। ଅର୍ ଉସନେ ବତାୟା କି ମାର୍ଟିନ ଲୁଥର କେ ଲିଏ କ୍ୟା ବଚନ ଥା ଉସନେ ବାଣ୍ଟ କର ଦିଆ ଅର୍ ୱେଜଲି କେ ଲିଏ କ୍ୟା ଥା ଉସନେ ବାଣ୍ଟା। ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ପ୍ରକାର କି ଆମେ ଜାଣିଛୁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ବିଭିନ୍ନ ସେବକ ମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯାହାକୁ ମାର୍ଟିନ ଲୁଥର କୁହାଯାଏ ବା ଅନ୍ୟ ମାନଙ୍କୁ କି ପ୍ରକାର ଭାବରେ ବଣ୍ଟା ଯାଇଥିଲା ଅର୍ ଉସନେ ଠିକ ଉସେ ଡିଭାଇଡ କିଆ ଅର୍ ଯୋ ହମାରି ସିଜନ ରିତୁ ଇସ ହମାରେ ବର୍ଷୋ କେ ଲିଏ ଥା ବେ ହମେ ଦିଆ। ଆମେନ। ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ କେତେ ଆନନ୍ଦର ବିଷୟ କି ମାର୍ଟିନ ଲୁଥର କୁ ସେ କିଛି ପ୍ରକାରର ବାକ୍ୟ ଦେଲେ ବା ଅନ୍ୟ ଅନ୍ୟ ଦୂତ ମାନଙ୍କୁ କିଛି ପ୍ରକାର ଦେଲେ କିନ୍ତୁ ଆମ ଭାଗରେ ଯେତେବେଳେ ଆସିଲା ଆମର କାଳ ସମୟ ଆସିଲା ଏକର୍ଡିଂ ଟୁ ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ ଆମ ପାଇଁ ଏକ ବିଶେଷ ବାକ୍ୟ ଦେଲେ ଔର ହମ ଇସକା ମତଲବ କି ଉସ ଯୁଗ ଉସ ସମୟ ମେ ହେ ଯହାଁ ହମନେ ରପ୍ଚର କେ ଲିଏ ଉଡନା ହେ। ଏଣୁ ଆମେ ମାନେ ଏମିତି ଗୋଟେ କାଳ ବା ଯୁଗରେ ଅଛୁ ଯେ ବାକ୍ୟ ପାଇଁ ଆମେ ଏକ ଉତ୍ତମ ଭାଗକୁ ପାଇଛୁ। तो इस नए वर्ष में हम सोचें कि हम उस वचन में जो हमें बांट कर दिया गया है कितने ज्यादा ईमानदारी के साथ चल रहे हैं। पहले हमें जानी पारिबा दरकार आम मन कर काल रे बा एई समय रे जो नुआ वर्ष बोली आसुची ताले एई परमेश्वर कर विभाजन करा जैथवार भाग स्वरूप वाक्य अनुसार हमें केमती जीवन काटिबू। और क्योंकि जो वचन हमें बांट कर दिया गया है यह हमारे समय हमारे युग के लिए है। ଏଣୁ ଏବେ ଆମ ମାନଙ୍କର ଭାଗ ଅନୁସାରେ ଆମ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯୋଉ ବାକ୍ୟ ପ୍ରଭୁ ଡିଭାଇଡ କରି ଦେଇଅଛନ୍ତି ତା ଆମ ମାନଙ୍କର ପାଇଁ ତାହା ହଉଛି ଆଜି ଆମ ମାନଙ୍କର ପଡି ଅଟେ। ଆଉ ଏ ବଚନ ହମେ ଦେ ଦିଆ ଗିଆ ହେ ଆଉ ଏଇ ବାକ୍ୟ ଆମ ମାନଙ୍କୁ ଦେଇ ସାରିଛନ୍ତି ପ୍ରଦାନ କରିଅଛନ୍ତି। ଆମେ ଅଲରେଡି ଗିଭେନ ଇଏ ତ ଦେ ଦିଆ ଗିଆ ହେ ଇଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଦେଇ ଦିଆଯାଇଛି ଗିଭେନ ତୋ ୟୁ ୟେ ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ ହେ ହମାରା। ଏଣୁ ଆମ ମାନଙ୍କର ଯୋଉ ବ୍ୟବସ୍ଥାର ଯୁଗ ରହିଛି ଦେଖିଏ ଜବ ଉସନେ ଆଦମକୁ ବଚନ ଦିଆ ତ ଉସନେ ଶୁରୁ ସେ ବଚନ ବାଣ୍ଟ କରି ଦିଆ ହେ ଆଦମକୁ ପରମେଶ୍ୱର ବାକ୍ୟ ଦେଲେ ଆରମ୍ଭରୁ ଦେଖିବା ସେ ବାକ୍ୟକୁ ବିଭାଜନ କରିକି ଦେଲେ ଅର୍ ଉସକେ ବାଦ ଯୋ ନୁ କୋ ବଚନ ଦିଆ ଓ ନହିଁ ଥା ଯୋ ଆଦମକୁ ଦିଆ ଥା। ଏଣୁ ଯେତେବେଳେ ନହକୁ ବାକ୍ୟ ଦେଲେ ସେ ସେଇ ଆଦମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବାର ବାକ୍ୟର ବିଧାନକୁ ନହଙ୍କ ସଙ୍ଗରେ ଦେଲେ ନାହିଁ ଅର୍ ସମୟ କେ ହିସାବ ସେ ପରମେଶ୍ୱର ବଚନକୁ ବାଣ୍ଟତା ହେ। ଏଣୁ ସମୟ କାଳ ଅନୁସାରେ ପରମେଶ୍ୱର ନିଜର ବାକ୍ୟର ବିଧାନ ଅନୁସାରେ ବାକ୍ୟକୁ ବିଭାଜନ କରନ୍ତି। ଆଦମକୁ କହା କି ଭଲେ ବୁରେ କେ ଜ୍ଞାନ କେ ବୃକ୍ଷ ସେ ନହିଁ ଖାନା। ଆଦମକୁ କଣ କହିଲେ ଆଦମକୁ କହିଲେ କି ତୁମେ ସତ ଅସତ ଜ୍ଞାନଦାୟକ ବୃକ୍ଷର ଗଛର ଫଳକୁ ଖାଇବ ନାହିଁ। ନୁହଙ୍କୁ କହା କି କିସ୍ତି ବନାଓ ବାରିଶ ଆ ରହି ହେ କିନ୍ତୁ ନହକୁ ସେଇ ସେଇ ଆଜ୍ଞା ଦେଲେ ନାହିଁ। ବାକ୍ୟର ବିଭାଜନରେ ନହକୁ କହିଲେ ତୁମେ ଜାହାଜ ନିର୍ମାଣ କର କାରଣ ବର୍ଷା ଆସୁଅଛି। ଆଦମ କି ମୁକ୍ତି ଛୁଟକାରା ନିର୍ଭର ଥା ଉସ ବୃକ୍ଷ କେ ଖାନେ ୟା ନା ଖାନେ ପର। ଏଣୁ ଆଦମର ମୁକ୍ତି ଆଦମର ଉଦ୍ଧାର ସେଠାରେ ନିର୍ଭର କରୁଥିଲା ସେ ସେଇ ମନା କରାଯାଇଥିବା ଫଳକୁ ଖାଇବା କି ନ ଖାଇବା ଉପରେ। ନୁ କା ମୁକ୍ତି ଉନ୍ ଲୋକ କି ନିର୍ଭର ଥି କିସ୍ତି ମେ ଆନେ ୟା ନା ଆନେ ସେ କିନ୍ତୁ ନହଙ୍କ ସମୟରେ ଅଲଗା ଥିଲା। ନହଙ୍କର ମୁକ୍ତି ନିର୍ଭର କରୁଥିଲା ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଦିଆଯାଇଥିବା ବାକ୍ୟର ଆଦେଶ କି ଯଦି ଜାହାଜ ବନେଇବ ଯଦି ତୁମର ମୁକ୍ତି ହେବ ଆଉ ପ୍ରବେଶ କରିବା ଦ୍ୱାରା।
तो हम देखते हैं कि परमेश्वर ने अलग अलग लोगों को अलग अलग युगों में अलग अलग वचन दिया है ଏଣୁ ଆମେ ଦେଖିପାରୁଛୁ ପରମେଶ୍ୱର ନିଜ କାଳ ଅନୁସାରେ ସମୟ ଅନୁସାରେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ବାକ୍ୟର ବିଭାଜନର ବାକ୍ୟ ଦେଇ ସେ ନିଜକୁ ସଞ୍ଚାଳନ କରୁଛନ୍ତି ଆଦମ କା ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ ହୈ ଓ କ୍ରିଏସନ କା ଉତ୍ପତ୍ତି 1 ସେ 3 ମେ ତୋ ଫଲ କୁ ମନା କିଆ ଗ୍ୟା ଖାନେ ସେ ଏଣୁ ଯେତେବେଳେ ଦେଖୁଛୁ ଏହି ପ୍ରକାର ବାକ୍ୟର ବିଧାନ ଅନୁସାରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଆଦି ପୁସ୍ତକରେ ଦେଖୁଛୁ ଏକ ପର୍ବ ବା ଇଏ ସରି ଦୁଇ ତିନି ପର୍ବରେ परमेश्वर जो आदम को जो वाक्य दले प्रकार थिला और फिर हम देखते हैं नूह से आगे अब्राहम और काफी आगे आते हैं यहाँ पर वो अपने विवेक अंतरात्मा के हिसाब से चल रहे थे कॉन्साइंस से चलते थे एणु यदि आदम को समय ठारो देखिबा नोह को प्रति नोह को परे अब्राहम ए प्रकार विभिन्न लोक मन करो समान को विवेक द्वारा तांको वाक्य प्रदान करा जाई फिर मूसा आया और फिर डिस्पेंसेशन आ गया व्यवस्था का डिस्पेंसेशन डिस्पेंसेशन ऑफ लॉ आ गया जेतेबेले मूसा आसी जानती सेतेबेले पूणी व्यवस्थांकर विधान अनुसार नियम बदली जाए ता व्यवस्था रो युग आसी और फिर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आया और यीशु मसीह था तो यह उसकी पहली आमद के बारे में प्रचार किया गया ଯାହାପରେ ଯେତେବେଳେ ନୂତନ ନିୟମରେ ଜହନ ଡୁବକ ଆସନ୍ତି ସେତେବେଳେ ସେ ଯୀଶୁଙ୍କର ପ୍ରଥମ ଆଗମନ ବାବଦରେ ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି ପୁଣି ବିଧାନ ବଦଳି ଗଲା ବାକ୍ୟ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ମସିହ ଚଲା ଗିଆ ପୌଲୁସ ସେ ଲେକର ଆଜ ତକ ୟେ ସାତ କଲିସିଆ ଯୁଗ ଯୁଗ ଚାଲ ରହେ ହୈ ସେଭେନ ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ ଅଫ ଟାଇମ ଚାଲ ରହା ହୈ କିନ୍ତୁ ତାପରେ ପେଣ୍ଟିକସ ଦିନ ଠାରୁ ମଣ୍ଡଳୀ ଯୁଗ ଯେତେବେଳେ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ ସାଧୁ ପାଉଲଙ୍କର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦିନରେ ସାତଟା ମଣ୍ଡଳୀ ଯୁଗର ସାତ ଦୂତଙ୍କର ସମୟ କାଳ ଅନୁସାରେ ଏଇ ସାତ ମଣ୍ଡଳୀ ଯୁଗରେ ପରମେଶ୍ୱର ଏହି ବିଧାନକୁ ଏବେ ମଧ୍ୟ ସେଇ ପ୍ରକାର ବଜାୟ ରଖି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଏ ପ୍ରକାରରେ ଦେଇ ଚାଲିଛନ୍ତି କେହି ଲୋକ ଯୋଉ ସଂସ୍ଥାଓ ମେ ହେଁ କୋଇ ପେଣ୍ଟି କୌଶଲ ହେଁ ଓ ଯୁଗ ୟା ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ ଓ ବଚନ ତ ଉନ ଯୁଗୋଁ କେ ଲିଏ ଦେ ଦିଆ ଗ୍ୟା ଓ ସମାପ୍ତ ହେଁ ଏଣୁ ଏବେ ବି ଯୋଉମାନେ ସଂସ୍ଥାଗତ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମାନେ ହେଇପାରେ ପେଣ୍ଟିକଷ୍ଟଲ ମାନଙ୍କର ଉଦାହରଣ ଆମେ ନେବୁ ସେମାନେ ଏବେ ବି ତାଙ୍କର ସମୟର ବ୍ୟବସ୍ଥାଗତ ସେଇ ବିଧାନ ଅନୁସାରେ ସେମାନେ ଜୀବନ କାଟୁଛନ୍ତି ଅଗର କୋଇ ଆଜ ପେଣ୍ଟିକଷ୍ଟଲ କା ପ୍ରଚାର କରତା ରହା ହେ ତୋ ଓ ରାଇଟଲି ଠିକ ଡିଭାଇଡ ନହିଁ କର ରହା ଏଣୁ ଆଜି ବି ବିଧାନ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଲା ପରେ ବି ଯଦି କେହି ପେଣ୍ଟିକଷ୍ଟଲ ସମୟର କାଳର ସେଇ ସମ୍ବାଦକୁ ଆଜି ପ୍ରଚାର କରେ ତାହେଲେ ସେ ଉପଯୁକ୍ତ ଭାବରେ ଏଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟର ବିଧାନର ବାକ୍ୟର ବିଭାଜନକୁ ପ୍ରଚାର କରୁନାହିଁ ଠିକ ବଚନକୁ ଠିକ ଲୋକଙ୍କୁ ଠିକ ଋତୁ ପର ଦେନା ରାଇଟଲି ଡିଭାଇଡିଂ ଦ ଟ୍ରୁଥ ହେ ଆମେନ କାରଣ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ କହେ କି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ସତ୍ୟ ବାକ୍ୟକୁ ଠିକ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଠିକ କାଳ ଅନୁସାରେ ଏକଦମ ଠିକ ଭାବେ ବିଭାଜନ କରି ଯୋଉମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଏ ଏଇଟାକୁ ଭଣ୍ଡାରୀ ପଦ କୁହାଯାଏ और अब हम नए वर्ष में हैं लगभग हम सभी युगों की समाप्ति पर हैं एनु ए नुआ वर्ष समय रे हमें प्राय जानी परुचु जे हमें प्राय युगर समस्त विषय रे शेष को पहुंची जाउचु तो यह नया युग है नया सीजन है और रैप्चर के लिए वचन है हमारे पास एनु ए नुआ वर्ष हो कि नुआ युग हो किंबा नुआ काल हो बा ऋतु हो ଏହା ହଉଛି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କର ଦ୍ୱିତୀୟ ଆଗମନର ଅତି ନିକଟରତମ ସମୟ ଅଟେ ତ ଆଇଏ ଅବ ହମ ଇନ ଚିଜୋ କେ ବାରେ ମେ ଜୋ ନୟେ ବର୍ଷ ସେ ପହେଲେ ସୋଚେ କି ଜୋ ହମେ ଠିକ ବଚନ ଠିକ ପ୍ରବନ୍ଧ ଠିକ ଡିସ୍ପେନ୍ସେସନ କେ ହିସାବ ସେ ଦିଆ ଗ୍ୟା ଇସକେ ସାଥ ହମ କ୍ୟା କର ରହେ ହୈଁ ଏଣୁ ଆଜି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଚିନ୍ତାର ବିଷୟ ମୋର ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀ ମାନେ
ଏଇ ନୂଆବର୍ଷରେ ଏଇ ଯୋଉ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯୋଉ ଭାଗର ବାକ୍ୟ ପ୍ରଭୁ ଆଜିର ପଡ଼ି ଭାବରେ ଆମମାନଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଲୋକରେ ରାଇଟ୍ ଟାଇମ୍ରେ ରାଇଟ୍ ସମୟରେ ପ୍ରଭୁ ଦେଇଛନ୍ତି ଡିଭାଇଡ୍ କରି ତା ବିଷୟରେ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁ ଯେ ଆମମାନଙ୍କୁ କି ପ୍ରକାର ଜୀବନ କାଟିବା କଥା ଆଉ ବିଜନେସ୍ ମ୍ୟାନ୍ କି ତରେ ହମ୍ ଆପଣେ ଆକାଉଣ୍ଟସ୍ କୁ କ୍ଲିୟର କରେ ପୁରୀ ତରେ ଔର ଯୋ ରହ ଗିଆ ହେ ଉସେ ଠିକ କରେ ଏଣୁ ଯେ ପ୍ରକାର ମୁଁ ଉଦାହରଣ ଦେଲି ଗୋଟେ ବ୍ୟବସାୟୀ ପରି ନିଜର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଆକାଉଣ୍ଟସ୍କୁ ହିସାବ ପତ୍ରକୁ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସୁ ଏଇ ବର୍ଷର ଶେଷରେ ଆମେ ଠିକ୍ ଠାକ୍ କରି ସଜାଡିବା ପାଇଁ ଚିନ୍ତା କରି ଦେଖୁ ଆଉ ତା ନୂଆ ବର୍ଷରେ ଯେମିତି ଠିକ୍ କରି ପକେଇବୁ କିନ୍ତୁ ସେ ଡର ହେ କହିଁ ଉପର ସେ ଶାପା ନା ପଡ ଯାଏ କାହିଁକି ନା ହୋ ଯାଏ କହିଁ ପରି ଏଇ ପ୍ରକାର ସେ ହିସାବକୁ ଠିକ୍ ଠାକ୍ କରି ରେକର୍ଡ ରଖେ ନହେଲେ ତାଙ୍କୁ ଅଡିଟ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ବା ଟ୍ୟାକ୍ସ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ତା ଉପରେ ଦାବା କରିଦେବେ इसी तरह हम भी अच्छी तरह से साल के एंड में अपने आप को चेक करें और एक नई बिगिनिंग आत्मिक नए साल की शुरुआत करें यदि उडे शारीरिक रे व्यापारी मान को पई उडे टैक्स ऑफिसर्स माने रही छंती सेई प्रकार आत्मिक लोक मान को पई भी के चेक करिवार रो छंती एणु आमे निजर जीवन को सेई प्रकार कटेबा पई चेष्टा करू नचे तामो ऊपर भी तापा दावा ही जीवो तो परमेश्वर आपको इन थोड़ी सी बातों जो बताई हैं इसके द्वारा बहुत आशीष दे एनु ए जो छोल्पो किसी विषय आपण मन को कहली एटा हे पारे भाई जने लिखिले स्पिरिचुअल रेड बहुत बढ़िया भाई साहय कले आत्मिक भाव रे आम मन को रेड करी देबे अनु प्रभु आपण मन को छोट वाक्य रे आशीर्वाद करंतु आमीन गॉड ब्लेस यू थैंक यू गॉड ब्लेस यू समस्तन को प्रभु आशीर्वाद करंतु आमीन और हम भी कहेंगे भाई रोशन को भी बहुत आशीष करें मंगलमय आत्मा ने हम सबों को एक बड़ा ललकार का वचन दिया और परखने का वचन दिया ये बहुत रोचक था प्रकृत रे उड़िया भाई बने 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 मत मु भावुछी हमें बुझी पारिथिबु जे आजिर वाक्य नूतन नियमरे निजर हिसाब पत्र को आसंतु नुआ वर्ष पूर्वरु ठीक करू अपने हिसाब को चलिए ठीक करते हैं हम लोग भी एक आत्मिक व्यवसायी हैं हम लोग व्यापारी हैं अरे यदि यीशु मसीह ने अपने उदाहरण में दिया वो भी एक व्यापारी था अच्छी अच्छी वस्तु की खोज करता था तो आज भी हम अपने कुछ व्यापार में लगे हैं और अपने व्यापार के अनुसार अपनी धन मन जीवन जिसको आत्मा और प्राण कहते हैं उसको यदि अपने अकाउंट्स को ठीक न करेंगे तो नया साल में केवल कागज का कैलेंडर को पलट देना यह हमारा आत्मिक लोग नहीं है प्रभु भाई को बहुत आशीष करे उनके परिश्रम के द्वारा और पिता परमेश्वर को बहुत धन्यवाद देते हैं ये नया साल में एक रोचक विषय वस्तु हमें दिया और मैं आशा करता हूं नया साल का महत्व जो विषय नाम से हमें वचन दिया गया वाकई में नया साल आज इस साल हमारा महत्व हो क्योंकि यीशु का आगमन बहुत ही नजदीक है प्रभु आप लोगों को आशीष करे और मैं कहूंगा राइजिंग ऑफ द सन नाम से भाई रोशन के मिनिस्ट्री को जितने भी उनके साथ हैं उनके परिवार बच्चे पत्नी और कलीसिया के और जितने भी सहयोगी सेवक गण हैं मैं कहूंगा गॉड ब्लेस यू ब्रदर प्रभु आपको बहुत आशीष करें आइए हम लोग उपयुक्त समय में प्रभु के वचन को सुने हैं और आप सब निश्चित रूप से स्वीकार करके ये कह सकते हैं कि हम लोग राइट पीपल इन राइट टाइम विद द डिवाइडिंग ऑफ द राइट वर्ड कौन ए प्रकार नुहे कि प्रभु अमन को
राइट डिस्पेंसेशन मित्र में, राइट डिस्पेंसेशन में राइट वचन को दिया है जो अंतिम समय का एंड टाइम मैसेज है। मेरे भाई और बहनों, अपने को निकम्मा नहीं करें। आज का जो वचन हमने सुना, हिसाब देखेंगे, अपना आकलन करेंगे, हमें निज निज हिसाब को देखो कौ मास हमें कितने पड़ी जाइ आत्मा का आत्मिक जीवन रे। आत्मिक हिसाब से किस महीना में हम गिर गए, परमेश्वर का ऑडिट होगा, आत्मिक ऑडिट होगा। जैसा भाई ने किसी ने लिखा कि स्पिरिचुअल रेड होगा, और यदि स्पिरिचुअल रेड हुआ, जब ये शारीरिक रेड होता है तो कोई पकड़ में और उससे बच नहीं सकता, कबूल करना पड़ता है, कसूरवार होते हैं, हमको फाइन देना पड़ता है। उसी तरह और जानते हैं, हमारे लिए पैसा लेकर फाइन देकर छुड़वाना नहीं है, सीधे ट्रिब्यूलेशन में चले जाएंगे, यह हमारा फाइन है। और जिसका हिसाब सही रहेगा वो रैप्चर में निकल जाएगा। इसलिए नया साल बहुत ही करीब है यीशु के आगमन से। जब हम नया साल में जाते हैं, आज का वचन हमें उभारा है। मेरे भाई बहनों, हम जितने भी हमारे अति प्रिय पास्टरगण, सब अपने चर्च को लेकर निश्चित रूप से वचन को आपने सुना है, मैंने भी सुना है। आइए हम लोग इस वचन के प्रचार के भीतर एक छोटा सा गीत को लेते हुए अंतिम प्रार्थना करेंगे, और मैं भाई बहन को कहूंगा वो प्रार्थना में, ये गीत में हमें मदद करेंगे। आमीन। आमीन। ये जीवन है क्या, ओ जीसस, आमीन, तेरे बिना मसीहा। सब आंख बंद करके प्रार्थना में जाएंगे, समस्त आंखें बंद करके प्रार्थना करेंगे। जीवन है क्या, हालेलुया, तेरे बिना मसीहा, ओ जीसस, आमीन। मार्ग ढूंढता हूँ, समझते प्रार्थना करिए, की तो चलाए, आंखें बंद करके, आंख बंद करके अपने हिसाब ठीक करें, ढूंढता हूँ अपने हिसाब को ठीक करें, की तो चलाए, हम देखेंगे किस महीना में जीवन है क्या, हम देखेंगे किस सप्ताह में, किस साल में तेरे बिना मसीहा, हमारा जीवन का लेखा खाता में किस जगह हम गिर गए, जीवन है क्या, आसो हमें देखी निज और हिसाब खाता को ठीक करो बिना मसीहा, ओ जीसस, आमीन। पहले मन में सोचा, ओ जीसस, फिर दिल में मेरे दादा, सब कोई अपने हिसाब खाता खोल ले, मन में
सोचा आज हमारे लिए ललकार है। दिल में मेरे जागा, क्या हमने प्रभु को दुख दिया है? पर मैं करता तुझको, क्या हम वचन से गिरे हैं? जीवन में मेरे मसीहा, ओ जीसस, ओ जीसस, ये जीवन है क्या? हालेलुया, हालेलुया, तेरे बिना मसीह हम अपने हिसाब को ठीक करें। ये जीवन है क्या? ये आगे साल के लिए हमारा ललकार है। बिना मसीहा, आइए अपने आंखों को बंद करते हुए मारते ढूंढता हूँ जिसमें कि तू चलाए। आइए हम लोग उसी मार्ग में चले, अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगे, चलाए और पापों पर हमें क्षमा मांगी बात। जीवन है क्या? पहले हमारे हिसाब और बैलेंस ठीक है कि वो तेरे बिना मसीहा, हम अपने हिसाब को ठीक करेंगे, पाप से क्षमा मांगेंगे। जीवन है क्या? जीवन रेखा को मुखरे गाली दी छो बिना जो जगह रे जो कथा कई बार कथन हुए ताहा कही छू। अब दिल की चाह रही है, जहाँ देखी बात कथा नहीं देखी छू, जहाँ सुनी बात कथा नहीं सुनी छू। अब दिल की चाह रही है, क्या हम प्रभु को चरण में अपने आप को लाएंगे? प्रभु अपने हाथ पढ़ाकर हमारी ओर देख रहा है। साथ तेरा, अरे वो तो वो पाप का जैसा है। ओ जीसस, ओ जीसस, ओ जीसस, जीवन है क्या? तेरे मसीहा, ओ जीसस, आमेन। ये जीवन है क्या? आइए हम लोग प्रभु में जाएं। तेरे बिना मसीहा, प्रभु हम अपने जीवन को ठीक करो। आइए हम लोग हिसाब को ढूंढे, हम सब अपने जीवन में लाए, अपने हृदय को प्रभु के पास चलाए। जीवन है क्या? कौन हमें मानी निज और जीवन को प्रभु को देवा थी? बिना मसीहा, मने पकेबा गत मास रे हमर जीवन रे कौन घटी थिला? जीवन है क्या? ता पूर्व मास रे हमर जीवन रे कौन घटी थिला? बिना मसीहा, आत्मिक लोक सही मान को कहा जाए, वे है आत्मिक।
जो अपने आत्मिक हिसाब को भीख बनाते हैं। मेरे भाई और बहनों अवसर है, आज 30 का तारीख है, आज 30 तारीख आ गोटे दिन और वर्ष को हमें कैलेंडर को पलटी कर दबा जेमती हमें वाक्य रे सुन लू जैसा हमने वचन में सुना कि ये पुराना साल मर जाएगा उसको दफना देंगे ता पुती दबा हमारे हिसाब पत्र को पुती दबा कौन हमें आज जीवन रे हमें अनुध्यान करीबा की क्या हम अपने हिसाब को देखेंगे आत्मिक जीवन में। यदि कोई हम पास्टर है मेरे जैसा तो पास्टर भाई अपने जीवन को देखें, पास्टर के परिवार अपने जीवन को देखें। यदि कोई डीकन है सेवक है प्रचारक है वो अपने सेवकाई को देखें। जैसा कि पौलुस ने कहा कि पौलुस ने यही कहा पाउल कहिले कि परमेश्वर ने मुझे नियुक्ति दिया है एक विशेष पदभार दिया है ताकि वचन को उपयुक्त लोगों के बीच उपयुक्त रूप में उपयुक्त विभाजन के अनुसार मैं उसको प्रदान कर सकूं और परमेश्वर ने आज हमारे लिए प्रदान किया है। मोर भाई और भोनी माने एक विशेष सजी हम पाई आह्वान अच्छी नवा वर्ष पूर्व ये नया साल के पहले प्रभु ने आह्वान दिया है। आइए हम लोग सर झुकाते हैं जब हमारे लिए प्रभु के उत्तम दास प्रार्थना करेंगे। जितेबले प्रभु उत्तम दास प्रार्थना करिबे मु आशा करे आपण माने निज निज भूल को निज निज प्रत्येक अवस्था को निज हिसाब खाता को ठीक करि नवा जी नवा वर्ष रे हमर हिसाब जेमती ठीक हो जाए पुनरुत्थित हिसाब को हमें नेबा पुनरुत्थित हिसाब को नेबा। हम लोग नया साल में एक नया जीवन में नया साल आरंभ करें कैलेंडर जीवन नहीं। प्रभु आशीष करे। मेरे भाई बहनों प्रभु को धन्यवाद हो कि आप और हम जैसे नाचीजों को प्रभु एक उपयुक्त वचन दिया है जो डिस्पेंसेशन के अनुसार राइट वचन आज हमें दिया है। मैं निवेदन करूंगा पार्षद उत्तन रीति से जब हमारे सामने मौजूद हैं पश्चिम बंगाल से पास्टर सूरज छत्री भाई मैं आपको स्वागत करता हूं। आप कृपा करके आज के वचन की प्रचार को आप हमारे सामने ले आए और निवेदन मानता हूं प्रार्थना करें कि आज का वचन में हम पास्टर गण हम जितने भी सेवक हैं हम जितने भी बिलीवर्स हैं सब के लिए प्रभु का अनुग्रह हो हम अपने हिसाब को ठीक करने वाले लोगों में पाए जाए और कर भी सके ऐसा आप हमारे लिए मदद करें। प्रार्थना में पास्टर सूरज छत्री जो कि वेस्ट बंगाल से हैं दार्जिलिंग क्षेत्र से। यस करिए ब्रदर कोई बात नहीं समय देने के लिए yes. आइए हम अपने अपने सरों को झुकाएं और प्रार्थना करें। हे जीविता प्रभु और परमेश्वर सारे जहां का मालिक yes. आज तूने हमें सुंदर मौका दिया है तेरे दास के द्वारा जो वचन रखा गया प्रभु आज हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण वचन रखा गया है प्रभु yes. दास को तू बरकत दे और आगे जाकर तेरा वचन को प्रभु के द्वारा हम सुनने पाए। सचमुच में प्रभु तेरी उपस्थिति में एहसास किए हैं तेरी प्रतिज्ञा के मुताबिक तू हमारे साथ रहता है विश्वास करते हैं प्रभु yes. और तेरे दास के द्वारा जो संचालन की गई प्रभु जीवित परमेश्वर हमारे बीच में
बातें करता है। ऐसे होने पाए प्रभु आने वाले दिनों में भी प्रभु और भी आगे बढ़ते जाए। प्रभु जितने भी आए हैं प्रभु सभी को आज आशीषित हुए हैं कि हम विश्वास रखते हैं। परमेश्वर हम तुझे क्या दे सकते हैं, हमारे पास है ही क्या, हम तेरे हैं प्रभु, तू हमें ग्रहण कर, तेरी आत्मा के द्वारा हमें संचालन कर प्रभु, यही yes. हमारी दुआ है। yes, Lord. प्रभु फिर भी आने वाले दिनों में फिर तेरे दासों की तरह हम तेरे yes, ओ माय लॉर्ड, हे मेरे प्रभु, आपकी उस बड़ी कृपा को पाकर हम प्रभु धन्यवादित हैं। हालेलुया। हे मेरे परमेश्वर, आज का वचन मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे जनों के लिए प्रभु आपने यस धन्यवाद के अलावा हम क्या ले सकते हैं। यस लॉर्ड, अरे हम सबके साथ हो और तेरी महिमा हम सबके जीवन से बने पाए। छोटी सी यस यस यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं सुंदर कर। यस माय लॉर्ड, आमीन और आमीन। प्रभु के दास पास्टर सूरज छत्री को प्रभु बहुत आशीष करें। उनके यहाँ नेटवर्क की सही अवस्था नहीं है, फिर भी उन्होंने प्रार्थना में हमारी मदद करी और हमारे और उनके साथ सबसे बड़ा प्रार्थना करने वाला आज हमारा यीशु मसीह जो मध्यस्थ है, आज हमारे लिए भी वो अनुग्रह के सिंहासन पर हमारे लिए दुआ मांगता है। एक दिन वो सिंहासन से उठकर आ जाएगा और जब वो आ जाएगा हमारी प्रार्थनाएं और सुनी नहीं जाएगी। प्रभु आप लोगों को आशीष देवे। प्रभु ने दूसरे दिन दूसरे शाम का मीटिंग में अपनी उपस्थिति को दिखा दिया कि आज अंतिम समय के लोगों के लिए प्रभु ने विभाजन के अनुसार कौन सा आज की रोटी आज हमें प्रभु ने स्पिरिचुअल फूड इन ड्यू सीजन रखा है, आत्मिक भोजन सही समय पर। हम प्रभु के दास गणों के लिए भी प्रार्थना करेंगे जो आगे के दिनों में हमारे लिए वचन प्रचार करेंगे। कल 31 तारीख है और कल सुबह में पास्टर अवधेश प्रसाद जो दिल्ली से हमारे लिए वचन बोलेंगे और कल शाम को कोरापुट के पास्टर भाई एच मिश्रा हमारे लिए वचन बोलेंगे और फिर दो एक तारीख को 31 के बाद एक तारीख जो नया साल है हमारी दो सेवाएं हैं। यदि आपका फुर्सत है अपनी कलीसिया से हम आपका स्वागत करेंगे, चाहे 31 तारीख शाम हो चाहे 1 तारीख दिन का हो और 1 तारीख शाम का अंतिम सेवा में भी। 1 तारीख शनिवार सुबह में 10 बजे पास्टर डेंजिल मसीह हमारे लिए वचन बोलेंगे और 1 तारीख शाम को एक जो शनिवार शाम है 6:30 बजे पास्टर एरोन जॉर्ज अंतिम सेवा का वचन का हिदायत करेंगे। इन सारे प्रचारकों को आप लोग अपनी प्रार्थना में दुआओं में रखिए और रविवार को हर एक पास्टर अपनी कलीसिया के साथ भोजी करें।
अपने ही आंचलिक लोगों के साथ। गॉड ब्लेस यू, सबको गुड नाइट और प्रभु आशीष करें। सबको प्रभु आशीष करे। भाई बहन को कहूंगा यदि संभव हो सकता है और पास्टर भाइयों का यदि नाम दिखता है खोज कर निकाल सकते हैं, कम से कम पास्टर भाइयों को स्पॉटलाइट करेंगे। सबसे पहले हम निश्चित धन्यवाद देंगे पास्टर रोशन को जो हमारे लिए बहुत मदद किया और ये सारे वचन को दिया। भाई गॉड ब्लेस यू, अच्छा लगा। आप बीच बीच में आते रहिए और थोड़ा झकझोर करते रहिए हमारे लिए। आमीन। आपका वचन हमें झकझोरा दिया है। आमीन। गॉड ब्लेस यू ब्रदर। गॉड ब्लेस यू पास्टर अवधेश भाई। गॉड ब्लेस यू दिल्ली। वी आर वेटिंग फॉर योर गुड कॉल। कल सुबह आपकी स्वागत है। बिटिया रानी को भी लाएंगे गाना गाने के लिए। गॉड ब्लेस यू भाई। गॉड ब्लेस यू। बहुत आशा के साथ हम इंतजार कर रहे हैं। गॉड ब्लेस यू मास्टर सुरेश छत्री भाई। प्रभु आपको बहुत आशीष करे, सिस्टर को भी, बेटा को भी और साथ में कलीसिया के लोगों को भी। पास्टर एच मिश्रा भाई गॉड ब्लेस यू जो लिविंग टैबरनेकल कोरापुट से हैं। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू ऑल। पास्टर रोशन प्रभु आपको बहुत आशीष करे। साल के आखिरी में आपने उत्साह भरा वचन हमें दिया, हमारे कलीसिया के लोगों के लिए दिया। मैं आभारी हूँ प्रभु से और विनती करता हूँ पास्टर साहब आपको प्रभु और भी इस्तेमाल करे। Yes. और मैं धन्यवाद देता हूँ बुल्ला के पास्टर बीपी मिश्रा को क्योंकि हमारे उड़ीसा के लोगों के लिए उन्होंने बहुत ही एक अच्छा कदम उठाए, ट्रांसलेट किए और उड़िया लोगों के लिए ये बहुत सहायक करा। मैं कल से ही पूरा बहुत पजल था कि इतने लोग हमारे मैंने आ रहे हैं, मैंने जंगल में बैठ रहे हैं लेकिन कुछ भी नहीं समझेंगे और चले जाएंगे, लेकिन बहुत अच्छा कदम प्रभु ने उनके जरिए उठाया और उड़िया लोगों के लिए उन्होंने बहुत ही परिश्रम किया। प्रभु बहुत ही आशीष करे। गॉड ब्लेस यू पास्टर बी। आमेन। आमेन। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। ये छोटा सा काम है हमारे लिए। प्रभु आपको आशीष करे। पास्टर टीके रॉल और सिस्टर रॉल गॉड ब्लेस यू आपके कोऑपरेशन के लिए, प्रार्थनाओं के लिए। गॉड ब्लेस यू। लिविंग टैबरनेकल के हमारे सीनियर पास्टर गॉड ब्लेस यू। प्रभु आप लोगों को आशीष करे। इसी तरह जो भी प्रभु के सेवक गण हैं सब के लिए मैं कहूंगा हम आभारी हैं। हम सोचते हैं हमारे बीच में छत्तीसगढ़ से और भी हैं, झारखंड से भी हैं, बंगाल से। मैंने भाई पास्टर छत्तीसगढ़ से मैं देख रहा हूं जगदलपुर से पास्टर जोशुआ सिंह अपने परिवार के साथ, बच्चों के साथ। गॉड ब्लेस यू ब्रदर। आपके चर्च के साथ आपने हमारा सहयोग किया। गॉड ब्लेस यू।
पास्टर इसराइल सोना भी हमारे साथ हैं, सिस्टर से सोना गॉड ब्लेस यू, जगदलपुर के तोकापाल के पास्टर, अपने कलीसिया के लोगों के साथ आपने हमारी अर्जी को रखा और हमारे साथ मिले, गॉड ब्लेस यू। मैं सोचता हूं हमने सब मिलकर चिकनी चुपड़ी रोटी खाया। उसी तरह मैं आशा करता हूं सेमरा चर्च के भी पास्टर साहब होंगे जो कि अपने कलीसिया के साथ, प्रभु उनको भी आशीष करे, और जिसका भी नाम ना ले पाता हूं, मैं देख रहा था बॉम्बे से भी कुछ कुछ प्रभु के लोग थे, पास्टर सिंधे भी थे, और विरार से भी भाई लोग थे, भाई रणधीर, भाई रिचर्ड, सबको मैं कहूंगा जिसका मैं पहचान पाया, नाम देख पाया। झारखंड से भी कुछ लोग थे, अंबिकापुर साइड से भी कुछ लोग हैं, झारखंड से, उड़ीसा से, बंगाल से, सबको एक बार मैं कहता हूं गॉड ब्लेस यू। आइए इस शीत ऋतु के ये पर्व त्योहार जो हमने रखा है, अगले दो दिन हमारी सेवाएं हैं और चार सेवाएं हैं, सबको निमंत्रण है, आप लोग मिलकर हमारे साथ आ सकते हैं। यदि आपके कलीसिया में कोई विशेष सेवा ना हो तो अपने पास्टर के परमिशन के द्वारा, इजाजत से आप हमारे साथ मिलकर सेवा कर सकते हैं। गॉड ब्लेस यू, प्रभु आप लोगों को आशीष दे। आमेन। हम लोग का दिखा देता था। Mago family, God bless you. Rauma, Akhay family, Angela Nani, Uttam Senapati family, Ian Vainkar family, Abigail, the boost,
ਗੁੰਡਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇਖੋ ਆ ਗੁਡੇ ਸਾਨ ਮੁੰਡਾ ਪੀੜਿਕਾ ਫੈਮਿਲੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਦਸਮੰਤਪੁਰ ਰੰਜਿਤਾ ਭਾਉਣੀ ਐਵਨ ਫੈਮਿਲੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ ਬਰਭਾਟਾ ਭਾਈ ਦਿਲੀਪ ਐਂਡ ਟੀਮ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਫੈਮਿਲੀ ਆਦਮ ਮਸੀਹ ਭਾਈ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਨਯਾ ਸਾਲ ਖੁਸ਼ੀ ਸੇ ਰਹੇ ਸਰੋਨ ਐਂਡ ਪੂਰਾ ਸਭ ਕੋ ਸਮਸਤੋਂ ਕੋ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਸੰਗਰਾਮ ਦਿਗਾਲ ਗੁਜਰਾਤ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਮੈਂ ਦਾੜੀ ਰੋਕੂ ਥਾਓ ਖਾਲੀ ਇਸਮੇ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਸੁਚਿਤਾ ਭੋਣੀ ਡੇਵਿਡ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਸਾਮੂਅਲ ਐਂਡ ਫੈਮਿਲੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਸ਼ਿਸ਼ੂ ਭਾਈ ਏਵਨ ਫੈਮਿਲੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਕੁਜੁਰ ਭੋਣੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਅਭਿਰਾਮ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਬੈਲੋਗਾ ਫੈਲੋਸ਼ਿਪ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਦਸਮੰਤਪੁਰ ਮੁਕਤਾਮਣੀ ਭੋਣੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ସାନ ସାନ ପୁଅ ଝିଅ ପୁଷ୍ପା ଭଉଣୀଙ୍କ ସହିତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଥିଙ୍ଗ କୋସଲା ଭାଇ ବହୁତ ବଢିଆ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ପାଷ୍ଟର ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ଜିତୁ ଖୋସଲା ଭାଇ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ଆଶିଷ ହର୍ଷ କେ ସାଥ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ସବକୋ ଟିମ୍ କୁ ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ रांची खूंटी के टूटी भाई गॉड ब्लेस यू भाई बहन ईदान बहन सबको गॉड ब्लेस यू बहुत अच्छा लगा सुदय नंदो बलांगीर गॉड ब्लेस यू नंदा फैमिली मंगल भैया गॉड ब्लेस यू हमारा मंगल छोटा मंगल को भी बोल देना विमला बहन के साथ किशोर प्रतिमा गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस यू रायपुर सुंदर भाई के परिवार जितने भी वहां पर हैं गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस यू लाकरा फैमिली देवगढ़ गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस यू द ग्रेट वॉरियर जीशाय भाई एंड फैमिली योद्धा लोगों God bless you. God bless you. Banita and team. Samastanku. Hey, Natuni mane kete bada bada hai goli ni dekha to. God bless you, Sadrak bhai. God bless you. God bless you, Celesti. God bless you. Bapre, sano Celesti ko jaldi bada kori de. Amo patku asi wo. God bless you, Raikona Chandra bhai.
God bless you, Nagan family. God bless you, Kessinger Fellowship. God bless you, Obed Bhai Chhattisgarh, Sulsoli. God bless you. God bless you. God bless you, Indravati Mihir and family. God bless you. God bless you, Mona Evangeli Beti, Sunandini. Abby, aaj main 3-2-1 nahi dunga. Bahadur Baba, God bless you. Hamari bahan kahan gayi? God bless you. Bahut dinon ke baad dekha, acha laga. God bless you, Tandi family. God bless you. God bless you, hamara Mark the evangelist. God bless you, Manoranjan family. Jyoti sister, God bless you. God bless you, Jonathan. On duty, jungle, Simliguda. Chintaguda, God bless you. Itte loko samastam ko prabhu aashirvad karantu. Itte bodhiya gharo banichan. Ame bhi jaikiri dine bosibu sechi. Lobo lagelani tomar gharo dekhkiri. Goal gharo, goal gharo. Sabbutu extra gharo banichi, ekdam extra team. Pura dekho nohankara jahaj badhiya disuchi. Samaste rapture ku jiba chalo. God bless you. God bless you. Tomar Bosiba am kutani nochi. Policeman, God bless you, Vishnu Babu. God bless you, Mahindri Charcharo. Samastanku, God bless you. God bless you, Jharkhand, Isaac and family. Kahan gaya Isaac nahi dikh raha hai. God bless you. Sanatan bhi nahi hai. God bless you, Rajesh Kujur Bhai. God bless you, Baga and family. God bless you. God bless you. God bless you, Randhir Bhaiya. Bahut achha laga aapko dekh karke. Atmik blood test kara dena hum log ka purane saal ka. Spiritual blood test. God bless you, sweet brother. God bless you, Sagar and family, Balangir. God bless you. God bless you, Barik and Sagar family, Balangir. Shyam Bhai, Bandoga, Samastanku, God bless you. आरी चर्च अरे बाप रे कितने बढ़िया टेंट लगे चंद देखो तू गॉड ब्लेस यू आरी चर्च पूरा जहाज नो हम करो जहाज गॉड ब्लेस यू कांति फैमिली गॉड ब्लेस यू संगीता एंड टीम गॉड ब्लेस यू गैब्रियल On duty, shalom.
God bless you, Chhatriya family. God bless you, Purandar and family. God bless you, Singapali, Sudam and family. God bless you. God bless you for your two. Raipur Pastor Ji, Peter Bhai, God bless you. Aapke parivar ke saath, aapko God bless you. God bless you, Pastor Chhetri and family. Bahan ko bhi hamara haath jod kar God bless you. God bless you, Dasmantapur, Praveen and family. God bless you, Prakash Bhai and God bless you. Are Tiki Jio bhi sethi hochi dekha. Dekha, dekha, taku dekha. Amy. Taku suwee do uchu thik time re. Akhi ta khuli ki rokhubu na taro. God bless you, Amy Crystal. Itte sundari tai. God bless you, Yadav. God bless you, Bapre, bada team. God bless you. Itte bada team aji. Barik family, God bless you. God bless you. God bless Nanda family bhi. God bless you. Mania Church, God bless you. God bless you all. Ketan bhai, uska family, JJ kal uska family, jo main dekh chak raha hu, God bless you. Samastam ko God bless you. Har ek ko prabhu aashish kare. Good night. Good night. Bye. God be with you. Kali sakala 10 tare, kal subah 10 baje hogi. Sab prarthana ke saath aayenge. Amen.